All right. So, a quick reminder, in case all of you have not kept salt with you, please do get some any salt. If you have pink salt, then great. If you don't have pink salt, get any salt that you have, even the cooking salt which you use. You can just have a teaspoon of salt and place it so, like I have also. Okay. And we'll get to why we're keeping the salt today with us. Okay. So today, we've already covered a session with Rajesh sir. We've covered a session with Gurbani ma'am, and we've learned a lot, to put it like, to say the least. We've learned a lot in those two sessions, and we've learned about the importance of our relationship with money and the kind of relationship that you build with money. Okay, today, as we sit for this session, the purpose of this session is to gain awareness. The awareness about how is your equation with money. So this session will help you assess your own dynamic with money. And if you know what is your dynamic like with money, it will help you understand where is it that you can improve this. Okay? So today's session will really, at least that's what we aim to do, to push you in the direction of introspecting. Why are you doing what you're doing? Why are you making the decisions that you are making? All right. And often, when it comes to focusing all of your awareness back on yourself, there are many distractions. Like, there must have been a time when you must have tried to meditate or just focus your attention on something. But the amount of thoughts and distractions that come during that time is amazing and yet scary at the same time. So the purpose of keeping this salt, and this is the intention I want all of you to set with this salt, is for all distractions to be absorbed into this salt. For all that keeps you away from going inwards and focusing on yourself, let all of it be absorbed in this salt. Okay? And once you are done with this session, what I want you to do is take this salt and flush it down your toilet. ओके सो जैसे हमारे घरों में भी जब कोई नजर उतारता है या कुछ करता है तो हम क्या करते हैं, जो नमक होता है ना, हम कहते हैं कि वो नमक घर की नाली में रुकना नहीं चाहिए क्योंकि उसने सारी नेगेटिविटी को अब्सॉर्ब करा है. सो वन गुड वे ऑफ इंश्योरिंग दैट इट फ्लोज आउट ऑफ यू एंड अवे फ्रॉम यू इज बाय फ्लशिंग इट डाउन. राइट, सो आफ्टर दिस सेशन यू विल मेक एन एफर्ट टू फ्लश दिस डाउन. सो आर वी रेडी टू बिगिन? यस. ऑल राइट. हाय अपूर्वा. हाय वसुंधरा, Hi, good आई evening. गुड इवनिंग. Yes, tell me. आई हैव टू आस्क वन थिंग, वेयर वी सपोज टू कीप दिस सॉल्ट बिफोर बिफोर थ्रोइंग इन टू. See, अभी जैसे मैंने कटोरी में रख रखा है ना, तो कटोरी में है. इस कटोरी से मैं डायरेक्ट फ्लश आउट कर दूंगी और वो कटोरी ओके धो के रख दूंगी. ओके, सो हमें वो फ्लश आउट सेशन के मतलब क्लास के बाद करना है या अभी करना है? बाद सेशन के टाइम में ये सारा अब्सॉर्ब करता रहेगा, जो भी डिस्ट्रैक्शन है, व्हाट एवर इज स्टॉपिंग यू फ्रॉम गोइंग इनवर्स, ये अब्सॉर्ब करता रहेगा. ठीक है? ओके, थैंक ओके, यू. नो वरीज. सो नाउ वी बिगिन. सो एज आई सेड, टुडेज सेशन इज ऑल अबाउट अवेयरनेस एंड अंडरस्टैंडिंग योर डायनेमिक विथ मनी. सो जब हम डायनेमिक विथ मनी और इन सारी चीजों की बात कर ही रहे हैं, so let's start with a very very basic question. Why do you want the money that you want through this Sri Mantra, or why do you want to earn the money that you want to? Take a minute and think about why do you want to earn the money that you want to earn. And once you are at your answer, feel free to unmute and share it with the class. Yeah, Aditi ji, please. मैम, मैं मनी इसलिए अर्न करना चाहती हूँ. एक तो जब खुद से अर्न करते हैं हम पैसों की वैल्यू करना भी सीखते हैं. हम जो तो हमारी मर्जी होती है वहाँ पे उसको फ्रीली स्पेंड भी कर सकते हैं.
नेक्स्ट कि मेरा एक ड्रीम जो है वो मुझे अचीव करना है. सो मैं चाहती हूँ कि उसमें जितना मैं खुद से अर्न करके इन्वेस्ट कर सकूँ मेरे लिए अच्छा है. ओके. सो अगर कोई एक पर्सन, अगर आप चाहे तो आप लोग सबके रिस्पॉन्सेज लिख सकते हैं, बिकॉज एट द एंड आपको वो सब जिस्ट देगा. सो यू कैन नोट डाउन, मे बी देर इज अ डिजायर टू बी इंडिपेंडेंट एंड अ डिजायर टू अचीव अ सर्टन ड्रीम, इफ वी कैन से दैट, राइट? यस मैम. ठीक है दीप्ति जी, लेट्स टेक इट टू अर्शी. सो फॉर मी एक्चुअली वेरी क्लियर बिकॉज आई डू अंडरस्टैंड द वर्थ ऑफ मनी एंड एवरीथिंग, बट आई जस्ट कोट इट इन अ वेरी स्मॉल फ्रेज, नथिंग कम्स फ्री ऑफ कॉस्ट. सो मे बी फॉर अर्शी द रीजन टू अर्न मनी इज टू हैव इनफ ऑफ इट. तो मे बी देर इज अ फियर ऑफ नॉट हैविंग मनी वेन यू नीड इट फॉर सम थिंग्स. सो यू वॉन्ट टू अर्न ऑल द मनी सो दैट यू हैव इनफ मनी टू अफोर्ड वॉट एवर इट इज दैट यू वॉन्ट टू अफोर्ड, इफ आई एम कैचिंग द पल्स ऑफ इट. Not really, because if I reflect and if I go back to it, like Alhamdulillah, there hasn't been any time as such that I have felt short of money, or money has been a thing where I have like felt scarcity about somehow. But yeah, with time, I have definitely understood that it is one of our major requirement in life, which gives us purpose and definitely fulfill our needs. Right. So, in coming back to that same thing, it is a major requirement in fulfilling your needs. So tomorrow, if you didn't have money, your needs wouldn't be met. So you want to earn the money so that your needs are met. Right? So there is also a fear of the needs not being met, and also a desire for all the things that money brings with it. Can we say that? Okay, all right. And you can just pay attention to the kind of words I'm using at this point because I'm trying to lead on to something. Okay, let's take it to somebody else. Those of you who are not on camera, you can also be on camera. We can have a one-on-one interaction, and you can also unmute and share your responses. Anybody else? Why do you think you earn money? To expand profile in family or society. To expand your profile in family or society. Okay, so there is a desire for maybe having a certain respect or profile in the society. Theek hai. Good, great. Anything else for which you can earn money? Dreams have been spoken about, needs have been spoken about, independence has been spoken about, social reputation has been spoken about. Anything else that you feel people earn money for? सारिका जी, आपका क्या ख्याल है? लोग क्यों पैसे कमाना चाहते हैं? टू लिव अ कंफर्टेबल लाइफ. ओके, परफेक्ट आंसर था, टू लिव अ कंफर्टेबल लाइफ. ठीक और है. अगर लोग कमाना चाहते हैं, और मेरा एस्पेक्ट अगर पर्सनल, तो फॉर लार्जर गुड, जब आप स्टैब्लिश्ड हो जाए, क्योंकि के बाद आप आगे देखते हैं फॉर लार्जर गुड कि आप क्या करना चाहते हैं, ड्रीम्स को फुलफिल करना चाहते हैं, अगर लार्जर एस्पेक्ट्स में. ओके, तो सो यू कहने का मतलब ये है कि अगर आपको चैरिटी भी करनी है तो उसके लिए मनी चाहिए. ओके, सो आर यू अपने लेवल पे सेइंग आप थोड़ा तो कर सकते हैं, जितना होगा आप उतना कर सकते हैं. अगर आपके ड्रीम्स उससे ज्यादा बड़े हैं तो आपको मनी की रिक्वायरमेंट ज्यादा है. ठीक है. सो जितने बड़े ड्रीम्स होंगे उतनी मनी की रिक्वायरमेंट होगी, एंड मनी शायद इसलिए अर्न करनी है ताकि हम लार्जर गुड कर सकें. इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? यस ठीक है. सो आर यू ओनली अर्निंग फॉर द लार्जर गुड? नो, कह रहे हैं चैरिटी एक, जैसे आप 10%, जस्ट सपोज इट्स अ एग्जांपल, है ना, आपने सोच रखा है कि मुझे 10% चैरिटी करनी है, तो 90% तो आपके सर्वाइवल पे है, आपकी नीड्स के लिए है, बट वो टेन करेक्ट. परसेंट
आपको, है ना, आपके पास 100 रुपए होंगे तो आप 10 रुपए करेंगे, वहीं 1 लाख होंगे तो आप उसके हिसाब से 10% करेंगे। ओके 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 ठीक है ठीक है. सो लेट्स होल्ड ऑन टू दिस थॉट जो हमने अभी शेयर करा है कि हम पैसे क्यों कमाना चाहते हैं. एक क्वेश्चन खुद से और करिए, इसी ब्रेथ में साथ में करिए, इज मनी अ वेरी बिग डील? आस्क योर सेल्फ, इज मनी अ वेरी बिग डील और इज मनी, मतलब ठीक है, यू वर्क, मनी फॉलोज, फॉलो योर पैशन, मनी शैल फॉलो, मनी इज द बाय प्रोडक्ट ऑफ योर ड्रीम्स, इट शुडंट बी द ओनली ड्राइविंग गोल. इतना पैसे के बारे में नहीं सोचना चाहिए. मनी इज इट अ बिग डील? समबडी इज नॉडिंग. हाँ, इट्स अ बिग डील. लेट्स आस्क द अदर पीपल, डू यू थिंक इट्स अ बिग डील? सारिका जी, श्वेता, डू यू थिंक इट्स अ बिग डील मनी? अगर हमें मैटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में रहना है, देन मैटेरियल डिजायर्स जो हमारी हैं वो मनी से पूरी होंगी। स्पिरिचुअल डिजायर्स नहीं पूरी करेगा मनी, बट हाँ मैटेरियलिस्टिक एस्पेक्ट में मनी इज अ बिग डील। ओके ओके सुपर. लेट्स से मुझे किसी बहुत बड़े गुरु का सभा अटेंड करनी है, पर वहां पे फीस ही मेरे को 1 लाख रुपए देनी है. लेट्स से मुंबई में लाइफ कोचेस होते हैं, उनकी तो एक एक घंटे की फीस 1 लाख रुपए होती है. नाउ माय डिजायर इज स्पिरिचुअल बट हाँ रिक्वायरमेंट इज मटीरियल, रिक्वायरमेंट मेटीरियलिस्टिक है क्योंकि वो चार्ज कर रहे हैं। राइट? आई लाइक योर आंसर. इट्स सो सो मेनी आंसर्स इन दैट वन आंसर. या एनीबडी एल्स? अरविंद जी एंड मानस एंड कविता जी एंड प्रियम, एनीथिंग फ्रॉम योर साइड? डू यू थिंक मनी इज अ वेरी बिग डील? आई थिंक दे आर नॉट. Yes, यस अरविंद. I'm just not on the video because I was just doing workout last part of my workout. That's right. फॉर श्योर फॉर श्योर. सो डू यू Yeah. थिंक मनी इज अ बिग डील? Yes, definitely. If you because if you don't pay attention to, because that's one of the energy, essential survival energy, and I believe, and if we don't pay right attention, and then if the karmic events, why if the events are not correct, then definitely it will affect our survival. So because our basic survival depends on money. Once we have survival, then when we grow abundant, then we think of helping others. But the first thing is ours. Correct, correct, super. So the thing is that all of you have enrolled for a Sri Mantra workshop, which means the first step of the problem is solved. With most people, when we talk about money and awareness about your relationship with money, the biggest block is that there is a denial of the fact that money is important. Like, as I was growing up, I had many people around me who said money is not the only thing in the world. Money is not what you should be after. Money is not so important. And I had many such statements to the point where I had this belief where I would say, I'm not greedy for money and I don't want to be greedy for money. Okay? So I would avoid conversations around money. That was a part of me. All right? So today, as we begin this, the first step of solving the problem is to begin. And when you begin, the first step is to break the denial that yes, money is important. There are many of us, like most of us who are sitting here, are employed into jobs. And लेकिन even चलेगा ना? there are many of us who are employed, राइट? एंड हमारे कुछ की जॉब्स होती हैं जो मतलब 8 8 10 10 12 12 घंटे चलती है. अगर आप एम्प्लॉयड नहीं है तो भी आप शायद कुछ पढ़ाई कर रहे हैं या पढ़ाई के अलावा आप कुछ भी और कर रहे हैं. लेट्स से यू आर डिवोटिंग दैट टाइम टू योर फैमिली. वॉट एवर यू आर एम्प्लॉयड इन टू या डिवोटेड इन टू इज टेकिंग अप 8 और 10 आवर्स ऑफ योर डे.
So if money is not important to you, if money is not that big a deal, why are you spending 8 to 10 hours of your life every single day into that one thing? Second question to ask you for yourself. Let's say I love my work. I love doing it. ठीक है, but money is not so important. मैं तो ये काम मेरी खुशी के लिए कर रही हूँ. Would you be okay with doing this for free? And कुछ हद तक हम कर सकते हैं free. मैं therapist हूँ, मेरे free sessions करे हैं बहुत लोगों के. लेकिन क्या मैं पूरी जिंदगी, पूरा समय सब कुछ free में कर सकती हूँ? अगर मैं कर सकती हूँ, मतलब मेरे भी finances कोई और provide कर रहा है ना, तब मैं free करूँगी. अगर वो व्यक्ति ना exist करे जो मेरे फाइनेंसेस प्रोवाइड कर रहा है या मेरे लिए कोई रिसोर्स प्रोवाइड कर रहा है, तो एक दिन होगा ना जब मेरे रिसोर्सेस खत्म हो जाएंगे और फिर मैं फ्री में थेरेपी नहीं कर पाऊंगी. करेक्ट. सो फर्स्ट स्टेप इज टू ब्रेक द डिनायल. मनी इज इंपॉर्टेंट एंड मनी इज अ बिग डील. नो मैटर वेयर यू आर इन योर लाइफ, मनी इज अ वेरी बिग डील. ठीक है, सो यू गिव मनी इट्स ड्यू इंपॉर्टेंस. दैट्स द फर्स्ट स्टेप. Now, when you've given it the importance and you come to the question of why are you earning all that money, most of the times it's a thing you realize that people go into earning money for two basic reasons. Okay? This is also out of various hypnotherapy classes that I have sat through. It is also out of various webinars and books and a lot of other videos that I have watched. So, it is either to fulfill a certain desire, which you already have, or to make up for a lack, which you are anticipating. Either to fulfill a desire, or to make up for a lack, which means out of fear. Either desire or fear. इन दोनों के अलावा कोई थर्ड रीजन लोगों में अक्सर नहीं देखने को मिलता है फॉर अर्निंग मनी. ओके, सो आई विल गिव यू अ वेरी सिंपल एग्जांपल ऑफ हाउ सच अ सिंपल थिंग पैन्स आउट. देर आर लॉट ऑफ अस जो कि गवर्नमेंट जॉब्स चूज करते हैं, राइट? या हम किसी ऐसे ऐसी सर्विस को चूज करते हैं जिसमें जॉब सिक्योरिटी है. ठीक है, सो एवरी सिंगल डे यू विल गो टू दैट ऑफिस. रेगुलर टाइम्स आपको प्रमोशंस मिलेंगे, एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ आपको लीव्स मिलेंगी, छुट्टियां मिलेंगी, सब कुछ होगा, राइट? बट व्हाई आर यू चूजिंग दिस जॉब? बिकॉज जॉब सिक्योरिटी है. आपके पास कुछ नहीं होगा, लेकिन आपके पास घर होगा, आपके बेसिक्स भी प्रोवाइडेड, आपको मेडिकल बेनिफिट्स मिलेंगे, आपको एक सर्टन सिक्योरिटी मिलेगी, एक सोशल प्रोटेक्शन मिलेगा, एक रेपुटेशन मिलेगी, बहुत सारी चीजें मिलेंगी. सो व्हाई आर यू चूजिंग दैट सिक्योर जॉब? बिकॉज कल को अगर कुछ हुआ, आपके पास ये सारी चीजें होंगी. वर्सेस समबडी माइट गो इन टू द लाइक दिस कैन बी सेड ऑफ द गवर्नमेंट सेक्टर जॉब्स. लेट्स से इन इंडिया एटलीस्ट दिस कैन बी सेड फॉर द गवर्नमेंट सेक्टर. कैसे यू विल गो इन दोज जॉब्स? बिकॉज इट इज गिविंग यू अ सर्टन अमाउंट ऑफ सिक्योरिटी. करेक्ट. But if you go for the private sector jobs, what are people going to tell you? Oh no, it pays very well. It allows you to live a very luxurious life. Right? So all of your desires are going to be met. कि अच्छा वो जो घर खरीदना है वो घर आप खरीद लोगे, जो कार खरीदनी है वो कार आप खरीद लोगे, जैसे कपड़े आपको पहनने हैं वो lifestyle आप afford कर ले जाओगे. Correct? So either it is the fear of not having the money on that rainy day or that emergency day, or it is the desire to have a certain lifestyle which is driving you to earn money. Correct? But when you are allowing your earning to be driven by a desire or a fear, you are yet not operating out of your most empowered response. And this is where I would like to sort of truly begin our webinar today and our session today. Okay, I'm Vasundhara Shukla. I'm an integrated clinical hypnotherapist, a happiness coach, and a level one teacher of hypnotherapy. I'm currently the youngest teacher of hypnotherapy practicing across the globe.
I'm also a sound healer. I'm also into crystal therapy and body work. And I'm also a psychologist in the making. Thank you so much for logging into this webinar and for giving me this chance to be the facilitator for today. And I will try my best with the journey of my clients, the journey, my own journey with money, and my own insights to help you through this session. So, as we are sitting here today and talking about fear and desires, or any other reason which drives you to earn money, think about it. Agar maine ek job join kari hai for the sake of security, for the sake of avoiding that fear, let's say it's giving me 30,000 rupees, which is giving me a certain kind of security, but the work environment is pathetic. Let's say medical benefits and everything mil rahe hai, lekin main jis potential pe operate kar sakti hun, uske 1/10 se bhi kam pe operate kar rahi hun. This job is not giving me any creative satisfaction or no space to grow. Do you think you will think about quitting this job, or how okay will you be quitting this job? You can't. Agar aapka man nahi bhi hona office jaane ka, phir bhi subah uth ke anxious hoke aap zarur office pahunchoge. Kyun? Because it is the fear of not being able to afford the things you are affording right now through this security. So, even if this job is not serving your best interest, because it is fear which is driving you to earn money, you will never quit that job. Which means you will operate always in a very limited frame of money. Without actually having a barrier for earning, you have created a level till which you can succeed, and iske beyond aap nahi succeed kar paoge. Kyun? Kyunki aapko security chahiye na. क्यों? क्योंकि आपके अंदर फियर है ना कि एक दिन ऐसा होगा जब मैं कुछ अफोर्ड नहीं कर पाऊंगी, या व्हाट इफ मैं कल को मेरे पास इस चीज के लिए पैसे नहीं हुए, इसलिए आई नीड टू मेक माई सेल्फ सिक्योर, विच इज कम्प्लीटली फाइन. यू आर फ्री टू मेक द चॉइस दैट यू वॉन्ट टू मेक, बट एज आई सेड दिस सेशन इज अबाउट अवेयरनेस, सो इट इज टू बिकम अवेयर कि अच्छा इट इज फियर विच इज ड्राइविंग मी टू गो टू वर्क. And because fear is out of a less empowered self of yours, which means in your work, you are a less empowered person. You're not able to grow in money as much as you want. Because it is a fearful inner child which is going to work. And this child cannot create the abundance that it wants to. Okay? This is the fear side of the story. Now let's come to the desire side of the story. Okay? Now is desire ke liye, in fact, I'm going to give you my personal example. Okay? This is not long back. As I said, I'm still pretty young. So this is not long back. I remember when I was in graduation, like I was pursuing my graduation in psychology and I was doing it from Amity University, Lucknow. Back then, because I was living in the hostel, so I had to like pay my allowance for mess and my academic expenses and all of that. Uske alawa mere paas pocket money rehti thi 5,000 rupees us samay. So what I would do is us 5,000 rupees jab mere haath mein wo aate the, to main usko do parts mein divide kar deti thi, aur 2,500 main pehle hi apne ने एक मेरा छोटी सी जगह थी, सेफ जगह थी, उसमें मैं रख देती ताकि कोई हॉस्टल का पर्सन ले ना ले वो मनी. एंड जो बाकी के 2,500 मेरे हाथ में रखती थी, दैट वाज फॉर फ्लो ऑफ मनी. एंड यू विल नॉट बिलीव, मेरे साथ जो लोग रहते थे वो शहर के या यूपी के सबसे बड़े बिजनेसमैन के बच्चे थे, और उनके पास एट टाइम्स पैसे नहीं होते थे फॉर बाइंग द क्लोथ्स दे वॉन्ट, फॉर बाइंग थिंग्स दे वॉन्ट. सो आई वॉज एबल टू लोन देम मनी, सो मेरे सारे पैसे बच भी जाते थे. And I was able to loan them money and everything. जब मैं 5,000 रुपए, like technically वो मेरी earning हुई ना, भले ही pocket money थी at the age of 17, but मैं 5,000 रुपए earn कर रही थी, तो मेरे लिए बहुत था. मतलब मेरे सारे expenses, घूमना फिरना, कपड़े, खाना, सब उसमें हो जा रहा था. तो मतलब basically I was also like very good in maintaining my resources, so nothing was wasted. So penny saved is also a penny earned. So a lot of things were working in my favor, but that small pocket money was going a long way for me.
Then what happened was, after some time, I started living on my own. And I started interning with a company. Because I started interning, I was still an intern. I was still so young, but I was like barely an adult. So my internship initially was without a pay. Like I was not paid as an intern initially. So, but nobody is expecting me to be paid, to be financially independent. At least in India, people don't expect such young kids to be financially independent. So it was okay. So my mother at that time was sending an allowance of 10,000 rupees to me. And क्योंकि मैं इंटर्न कर रही थी, पर मैं सीख रही थी हाउ टू बी अ थेरेपिस्ट एंड यू नो हाउ टू डू थिंग्स. सो बिकॉज आई वॉज लर्निंग हाउ टू डू थिंग्स, आई वॉज टॉट कैसे यू नीड टू लुक अ सर्टन वे, यू नीड टू स्पीक अ सर्टन वे, यू नीड टू अकोमोडेट पीपल अ सर्टन वे, एंड यू नीड टू कैरी योर सेल्फ अ सर्टन वे. आई अंडरस्टूड ऑल ऑफ दैट, नॉट दैट इट वॉज स्पेल्ड आउट टू मी लिटरली, बट आई अंडरस्टूड ऑल दैट. सो विच मेंट नो मोर लुकिंग लाइक अ कॉलेज किड. It meant now growing up and being that authority for a lot of people who are there to take facilitation from me. अब पैसे तो उतने ही हैं, तो उस पैसे में मैं कैसे बेस्ट कर सकती हूँ? So that is where I learned कि अच्छा how to penny, how to turn a penny three ways, right? कि अच्छा ये के बजाय ये कर लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं, ऐसे इसको एक्सपैंड कर लेते हैं, राइट? बट एट द सेम टाइम आई रियलाइज कि अच्छा मुझे अगर तीन ब्लेजर्स लेने हैं तो मैं नहीं ले सकती. मैं दो ब्लेजर्स ले सकती हूँ, मंथली अपना स्पा ग्रूमिंग वगैरह कर सकती हूँ, और उसके अलावा कुछ मनी फॉर डेली एक्सपेंसेस, फूड, दिस दैट मेरा हो जाएगा, और उसके अलावा कुछ सेविंग हो जाएगी. बट मैं मुझे अगर तीन ब्लेजर्स चाहिए तो मुझे उसको 2 महीने में लेना होगा, राइट? सो ऐसे करके फिर ब्लेजर्स हो गए, शर्ट्स हो गए, ये हो गया, वो हो गया, मुझे बहुत सारी चीजें खरीदनी थी. तो वन फाइन डे आई वेंट अप टू माई मदर एंड आई सेड कि मतलब राइट नाउ आई वांटिंग दिस अमाउंट ऑफ मनी, आई हैव दीज मेनी डिजायर्स, टुमोरो एंड विच मीन्स दिस मच एक्सपेंस, टुमोरो व्हेन आई स्टार्ट अर्निंग दिस मच मनी, आई विल हैव दिस मच एक्सपेंसेस एंड दीज मेनी डिजायर्स. सो इज इट द केस कि आई विल ऑलवेज कीप अर्निंग मोर मनी टू हैव मोर एक्सपेंसेस, मोर डिजायर्स, एंड देन कीप अर्निंग मोर मनी टू मीट देम? Is this not like an endless cycle of going on for after money always? And does it ever end? Now, I don't remember much coming out of that conversation, but there's one thing that I realized. This can't be it. So for all of us who feel कि नहीं मेरे को पैसा कमाना है ताकि मेरा घर बन जाए, ताकि मेरी गाड़ी आ जाए, ताकि मेरे कपड़े ऐसे दिखे, ताकि मैं ट्रैवल कर सकूं, जब आप वो सब कर लोगे ना, उसके बाद भी बहुत बड़ी लिस्ट होगी. और मैं लिख के देती हूँ वो लिस्ट कभी नहीं मीट होगी. इफ दैट इज द रीजन वाई यू वॉन्ट टू अर्न मनी, सो दिस इज द डिजायर साइड ऑफ द स्टोरी. ओके, तो नाउ व्हाट डज दिस टेल यू? इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप एक लेस एम्पावर्ड स्पेस से ऑपरेट कर रहे हैं, यानी कि आप एक रिसोर्सफुल स्टेट यानी एक स्टेट ऑफ कंप्लीशन से ऑपरेट नहीं कर रहे हैं, तो आप चाहे जो कर लें, चाहे जितने पैसे कमा लें, आपकी वो अंदरूनी, आपका वो जो अंदर का अधूरापन है ना, वो पूरा नहीं हो सकता मनी से. मनी आपके लिए चीजें खरीद सकता है, पर वो चीजें आपको जो देंगी वो मनी गारंटी नहीं कर सकता. लाइक आई हैव हर्ड इट लॉट ऑफ टाइम्स, पीपल से मनी कैन बाय यू थिंग्स विच विल मेक यू हैप्पी, बट इफ यू आर डिपेंडिंग ऑन थिंग्स टू मेक यू हैप्पी, यू कैन नेवर बी ट्रूली हैप्पी. एंड दैट्स अ फैक्ट. सो डज दैट मीन यू स्टॉप चेजिंग आफ्टर मनी? डज दैट मीन दैट यू शुड जस्ट ड्रॉप एवरीथिंग, नॉट गो आफ्टर मनी, go to Himalayas and really start chasing our happiness inwards? Otherwise, I wouldn't be sitting here talking in Sri Mantra, right? This would have been a totally different conversation. No. Right? Okay. So, let's come to a very important aspect of money.
जैसे राजेश सर ने फर्स्ट डे सेशन कराया था कि लेट से आज आपकी 1 करोड़ की लॉटरी लग जाती है, ठीक है, जैसे प्रियम बैठी है यहाँ पे, तो लेट से प्रियम की 1 करोड़ की कल लॉटरी लग जाती है, तो प्रियम सबसे पहले आप क्या करोगे? मतलब कुछ नहीं आ रहा दिमाग में, बस एक चीज आ रही है कि सबसे पहले मम्मी को बताऊंगी, बस इतना। लेट से मम्मी को बता लिया, एक मिनट हम ले लेते हैं, मम्मी को बता लिया, अब हम क्या करेंगे? उसको स्पेंड करने का भी सोचूंगी प्लस उसको सेव करने का भी सोचूंगी, दोनों। ठीक है दोनों, हम से स्पेंड भी करेंगे सेव भी करेंगे, तो कहाँ कहाँ स्पेंड करेंगे? वो इतनी जल्दी माइंड में कैसे आएगा, मतलब इतना इतना बड़ा कुछ नहीं है अभी। ठीक है ओके डन। जैसे जब मेरे को ये सवाल पूछा गया था कि अगर 1 करोड़ रुपए आ गए तो क्या करोगी, तो मेरे दिमाग में तो बहुत सारी चीजें थी, नॉट कि मतलब मेरी लिस्ट ऑलरेडी प्रिपेयर्ड थी या एनीथिंग, बट मेरे दिमाग में बहुत क्लियरली आ गया कि अच्छा घर लेना है, अच्छा हेल्थ के लिए असाइड रखना है, और मेरे हेड में ये भी था कि देर हैज टू बी 1 पर्सन जो मेरा CA बन जाए, जो मेरे को टैक्सेस के बारे में बताए, इन्वेस्टमेंट्स के बारे में बताए, मेरे सारी चीजें फाइल हो, टैक्स रिटर्न से लंबे लंबे 3 पेज के ऐसे एक एक स्टेटमेंट्स हो, और कोई पर्सन हो जो मेरे को बोले कि तुमने बहुत ज्यादा इसमें खर्चा करा है और इसमें खर्चा करा है, एंड यू कैन सेव दिस एंड समथिंग लाइक दैट, ऐसा कुछ हो, मेरी कार है, मेरा एक फार्म है, मतलब थिंग्स लाइक दैट। मैं उस समय छोटी थी, बहुत छोटी, जब मेरे से पहली बार ये चीज पूछी गई थी, और मेरे हेड में पूरा ये चीज था, और उस समय जो मेरे से बता रहे थे उन्होंने कहा अब इसको रिवाइंड करो, सी योर सेल्फ एक्चुअली इन दैट रियलिटी एंड सी हाउ यू आर हैंडलिंग दैट मनी। सो आई थॉट अबाउट इट फॉर अ मिनट, एंड मैंने क्या देखा इन दैट विजुअलाइजेशन कि अच्छा मैं सुबह 6 बजे उठ जा रही हूँ, जब मैं सुबह 6 बजे उठ जा रही हूँ तो मैं एक्सरसाइज कर रही हूँ, आई एम मेकिंग श्योर कि मैं पूरे घर में घूम रही हूँ, एक एक चीज देख रही हूँ, कौन सी चीज कैसी है क्या है, नाश्ता बन रहा है तो बहुत सारा इलाबोरेट नाश्ता बन रहा है, कभी मैं किचन में जा रही हूँ, कभी कुछ कोई बना रहा है, फिर मेरी सुबह एक आधे घंटे की 1 घंटे की मीटिंग हो रही है विद द फाइनेंस पर्सन जो मेरे को एक्सप्लेन कर रहा है चीजें, फिर मैं काम पे जा रही हूँ, फिर मैं काम से आ रही हूँ, फिर मैं 2 घंटा अपनी मॉम के साथ कुछ कुछ कर रही हूँ, फिर हॉबी को टाइम मिल रहा है, फिर ओके चल लेट्स देयर इज ऑल्सो अ पार्टनर समवेयर इन द पिक्चर तो वो भी है, फिर लेट से मुझे कुछ पूजा पाठ करनी है तो वो भी है, रात में मेरा मी टाइम है तो मैं ऐसे ऐसे बैठ के ये सब कर रही हूँ। नाउ मोस्ट ऑफ द थिंग्स दैट आई सॉ इन दिस आर इंडिपेंडेंट ऑफ मनी, हाउ आई एम हैंडलिंग द मनी इज इंडिपेंडेंट ऑफ हैविंग मनी, प्लीज थिंक अबाउट व्हाट आई एम सेइंग एंड इवन राइट इट डाउन, हाउ यू आर हैंडलिंग मनी इज इंडिपेंडेंट ऑफ हैविंग द मनी, सो विच मीन्स इट्स द सेम थिंग एज जब नाइकी के शूज आ जाएंगे ना तब मैं रोज दौड़ने जाऊंगी, जब नाइकी के शूज आ जाएंगे, जब मेरा वो वाली शर्ट आ जाएगी, जब मेरे ये वाला प्रोटीन पाउडर आ जाएगा, तब उस दिन से मैं डाइट शुरू करूंगी। अगर आप प्रोटीन पाउडर या नाइकी के शूज का आने का वेट करते रहेंगे ना डाइट करने के लिए या अपने लिए कुछ करने के लिए, तो फिर आप वेट ही करेंगे, या फिर अगर मान लीजिए आपके नाइकी के शूज आ गए, खुदा बहुत मेहरबान है आ गए आपके पास नाइकी के शूज, आप 2 दिन दौड़ने जाएंगे, आप 3 दिन दौड़ने जाएंगे उन शूज को लेके, चौथे दिन उन शूज का चार्म कम हो जाएगा और वो शूज इनफ नहीं होंगे आपको मोटिवेट करने के लिए कि आप रोज दौड़ने जाएं। जिसका मतलब ये हुआ कि इफ यू रियली वॉन्ट टू बी मनी वाइज, अगर आपको मनी को बहुत अच्छे से हैंडल करना सीखना है या मनी के साथ एक अच्छा रिलेशनशिप डेवलप करना है, पहले एग्जिस्टिंग जितना मनी आपके पास है उस मनी को मास्टर करिए रादर देन वेटिंग फॉर द डे व्हेन यू हैव ऑल द मनी, दिस इज कॉल्ड फेक इट टिल यू मेक इट और द बॉटम टू टॉप अप्रोच एज पर हिप्नोथेरेपी, मतलब वर्किंग ऑन द फिजिकल बॉडी, चेंजिंग समथिंग इन योर एक्शंस एंड देन सीइंग इट्स इफेक्ट इन योर थॉट्स। ओके एज वी से इन हिप्नोथेरेपी दैट यू एग्जिस्ट एट 4 लेयर्स, थॉट्स, इमोशंस, एनर्जी एंड फिजिकल बॉडी,
फिजिकल बॉडी यू एंड आई कैन सी, आपको दिख रहा है मेरा शरीर, मेरे को दिख रहा है आपका शरीर, लेकिन क्या आपको मेरे थॉट्स दिख रहे हैं? क्या आपको मेरे इमोशंस दिख रहे हैं? नहीं. आपको क्या मेरी एनर्जी दिख रही है? शायद नहीं. कुछ लोगों को ऑरास चक्रास दिखते हैं, बहुत लोगों को नहीं दिखते. थॉट्स इमोशंस तो डेफिनेटली किसी को नहीं दिखते नहीं है, एटलीस्ट सो, बट एग्जिस्ट करते हैं. सो अगर हम मनी के अंडरस्टैंडिंग में भी इसको लेके जाए, मनी एट द लेवल ऑफ थॉट्स कैन बी ऑल द बिलीव्स दैट यू हैव अबाउट मनी. ओके, इमोशंस अगेन इज ऑल ऑफ योर इमोशनल एसोसिएशन विद मनी. सो फॉर एग्जाम्पल, आपने देखा है घर में कि अच्छा पैसे ने घर तोड़ा है, ऐसे बिलीव्स होते हैं ना कि अच्छा भाइयों में लड़ाई हो गई, या फिर पैसे कम पड़ गए तो मतलब यू नो पापा को बहुत प्रॉब्लम हुई. सो ऑल ऑफ योर इमोशनल एसोसिएशन विद मनी, व्हाट मनी मेक्स यू फील. हो सकता है कुछ गड़बड़ नहीं है, लेकिन मनी देख के मुझे बहुत एंजाइटी होती है या मुझे डर महसूस होता है. सो ऑल ऑफ योर इमोशंस एसोसिएटेड विद मनी. देन कम्स द एनर्जी ऑफ मनी, जिसके बारे में हम अभी बात करेंगे डिटेल में थोड़ी देर के बाद. एंड लाइक हाउ इज मनी एज एन एनर्जी. ओके, एंड कमिंग डाउन टू द फिजिकल बॉडी, माने ऑल द एक्शंस यू आर टेकिंग विथ मनी. ओके, सो लेट्स से आज के जमाने में आपको नहीं पता है कि आपके बैंक अकाउंट में कितने पैसे हैं. सो लेट मी आस्क ऑल ऑफ यू, डू ऑल ऑफ यू नो द एग्जैक्ट फिगर ऑफ मनी इन योर बैंक अकाउंट? अर्शी नोज, आशुतोष नोज, दीप्ति जी डजंट नो, सारिका जी नोज, कविता जी डजंट नो, मम नोज, एनीबडी एल्स बिहाइंड द कैमरा, मानस नोज. चेक करने की परमिशन नहीं है. हाँ, अब अगर चेक करना है तो सेशन के बाद. ये वैसा नहीं है, ये कॉपी हमने पलट के चेक कर लिया जल्दी से आंसर क्या है. दिस इज नॉट दैट सिचुएशन. ओके, सो राधा मालिक डजंट नो. ओके, राधा यू डोंट नो. ओके, सो अगर आप मान लीजिए कि आप अंबानी होते हैं, मानती हूँ अंबानी को जरूरत नहीं है अपने पैसों का ट्रैक करने की, पर क्या आपको लगता है उन्हें नहीं पता होगा उनकी नेटवर्थ क्या है? पता होगी ना, जितना फाइनेंशियली एबल वो पर्सन होता है ना, उतना क्लियर उनको पता होता है कि मेरा कितना मनी कहाँ पे इन्वेस्ट हुआ है. जैसे टीवी में एक शो पॉपुलर हुआ था, इट वॉज कॉल्ड शार्क टैंक. ओके, पहले इट वॉज मेड इन द अमेरिकन कॉन्टेक्स्ट, बाद में वो इंडिया में भी दोबारा बना. तो उसमें भी जितना सक्सेसफुल ऑन्टरप्रनोर था, उतना ही वॉज गुड विद द नंबर्स कि अच्छा मेरी कितनी सेल्स है, मेरा कितना प्रोजेक्टेड प्रॉफिट है, मेरा मेकिंग चार्ज क्या है, मेरा प्रॉफिट मार्जिन क्या है, मेरा ये क्या है, मेरा वो क्या है. उन्हें बहुत क्लियरली पता होता है कि उनका पैसा कहाँ कितना इन्वेस्ट हुआ है, विच मीन्स आई एम वेरी अकाउंटेबल एंड अलाइंट विथ माई मनी. अगर आज आपको नहीं पता है कि आपके अकाउंट में कितने पैसे हैं, या फिर आपको नहीं पता है कि महीने में आप खाने पे ज्यादा स्पेंड करते हैं कि कपड़ों पे ज्यादा स्पेंड करते हैं, कि ट्रैवल में ज्यादा स्पेंड करते हैं, कि दवाइयों में ज्यादा स्पेंड करते हैं, अगर आपको एग्जैक्टली ये चीजें नहीं पता है, तो विच मीन्स लेट से आपकी सैलरी 50,000 है, आपने 50,000 रुपीज को अभी तक अच्छे से मास्टर नहीं करा है, क्योंकि आपने उसका खाता बही करना, उसको ट्रैक करना सही से नहीं सीखा है. विच मीन्स अकाउंटेबिलिटी विथ दिस मच एज ऑफ नाउ इज लो. सो यूनिवर्स आपको उतना ही देगा जितना आप रेडी हैं हैंडल करने के लिए. अगर अभी आप 50,000 रुपीज को ट्रैक नहीं कर पा रहे हैं, अगर मैं आपको एक पूरे ऑफिस के अकाउंटिंग का जिम्मा दे दूं, आप तो पागल हो जाओगे. इतने सारे एक्सपेंसेस रोज रोज ट्रैक करना, एक एक पैसा गिन गिन के रोज रखना, इज अ लॉट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, लॉट ऑफ अकाउंटेबिलिटी, लॉट ऑफ माइंडफुलनेस, लॉट ऑफ ट्रैकिंग, लॉट ऑफ अलाइनिंग विद द मनी. और अगर इस थॉट से ही बहुत ज्यादा डिस्कम्फर्ट आ रहा है, विच मीन्स फॉर श्योर इस चीज को हम थेरेपी में एड्रेस कर सकते हैं. ठीक है, सो टू सम इट अप, द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक इज दैट मनी ओनली एक्सेंचुएट्स, यानी कि मनी सिर्फ एनहेंस करता है या हाईलाइट करता है जो आपका ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सबकॉन्शियस पैटर्न ऑफ मनी है. वॉट एवर इज योर ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सबकॉन्शियस मैप ऑफ मनी, प्री एग्जिस्टिंग सबकॉन्शियस मैप ऑफ मनी,
इज वॉट इज गेटिंग हाईलाइटेड एक्सेंचुएटेड बाय मनी. सो लेट्स से आई एम समबडी हु डजंट ट्रैक देयर एक्सपीरियंसेस देयर एक्सपेंसेस. तो अगर मेरे पास ज्यादा पैसा आ जाएगा ना तो यही चीज बहुत ज्यादा हाईलाइट हो जाएगी कि अच्छा बहुत सारा पैसा आया, बहुत सारा पैसा कहीं चला गया. लाइक लोगों से ना उनकी 1 करोड़ की लॉटरी लग जाती है तो उस समय वो बहुत अमीर हो गए और कुछ दिन के बाद वो वापस उतने ही गरीब है जितने वो पहले हुआ करते थे. बहुत सारे फिल्म स्टार्स को हम देखते हैं कि वो स्टारडम मिला तो वो बहुत बड़े हो गए बट वो उतनी ही स्पीड से उनका डिक्लाइन भी हो गया. एंड देन यू डोंट नो वेयर दैट फिल्म स्टार वेंट. कई बार उनकी स्टोरीज दिखती है कि वो बहुत बैंकरप्ट हो गए हैं, अब उनके पास काम नहीं है, कुछ नहीं है. क्यों? क्योंकि पहले भी तो अकाउंटेबिलिटी नहीं थी विद मनी. तो जब मनी आया तब हम उससे नहीं डील कर पाए. ठीक है, लेट्स से आई एम समबडी जो पैसा खर्च करने में बहुत ज्यादा होल्ड करती है. ठीक है, लेट्स से अभी तक तो हम खर्चे की बात कर रहे थे. लेट्स से आई एम समबडी जिसको स्पेंड करने में प्रॉब्लम होती है, बस बहुत सारा पैसा है बट स्पेंड नहीं कर सकते. सो इवन इफ बहुत सारी मनी आ जाए मुझे फिर भी ये लगेगा कि पैसे कम है, मैं पैसे नहीं खर्च कर सकती क्योंकि मेरा सबकॉग्निटिव मैप ऑफ मनी यही है. सो आई हैव ऑल्सो सीन समबडी जिनकी सालाना इनकम रफली 18 लाख रुपीज थी और हमारे घर में जिस समय की मैं बात कर रही हूँ कंपैरेटिवली हमारी सालाना इनकम उस समय 8 लाख रुपीज थी. लेकिन हमारे घर में सैमसंग का वो जो एलईडी टीवी होता है वो वाला टीवी था और उनके घर में वो टीवी था जो जब मैं 4-5 साल की थी तब हमारे घर में था. तो मैंने ये भी देखा है. अब ऐसा नहीं है कि वो फ्यूचर के लिए बहुत सेविंग्स कर ले रहे थे, ऐसा नहीं है. उनके पास अपना फ्लैट था, सब कुछ था, लेकिन अगर पर्सन को स्पेंड करने में इतनी प्रॉब्लम होती है तो भले ही पैसा आ क्यों ना जाए आप उसे स्पेंड नहीं कर पाओगे. ऐसा भी नहीं है कि अपना पैशन आप परस्यू कर रहे हो और आप बहुत सारे पैसे कमा रहे हो और आप रोज बहुत खुश होकर ऑफिस जा रहे हो. नहीं, हम सब मिडिल क्लास फैमिली से थे. सो आई न्यू क्योंकि वो जॉब उन्होंने इसलिए ली बिकॉज सिक्योरिटी चाहिए बच्चों के लिए प्रोवाइड करने के लिए कि कल को किसी की शादी करनी है, हेल्थ का कुछ इशू ना हो जाए, कुछ ना हो जाए तो हमें उसके लिए पैसे सेव करने हैं. बट अगर हम यही कंडीशन पुट करेंगे कि सेव इट फॉर द रेनी डे, यू विल इवेंचुअली गेट टू दैट रेनी डे एंड ऑल दैट मनी फॉर नथिंग. ओके, सो मनी ओनली एक्सेंचुएट्स द सबकॉग्निटिव मैप ऑफ मनी दैट यू हैव. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड वॉट इज योर सबकॉग्निटिव मैप. ओके, वॉट आर द काइंड ऑफ बिलीव यू हैव अराउंड मनी. ओके, वॉट आर द काइंड ऑफ एसोसिएशन यू हैव अराउंड मनी एंड हाउ हैज द रिलेशनशिप विथ मनी बीन ऑफ पीपल हु आर अराउंड यू. बिकॉज इनवेरिएबली उनका जो मैप ऑफ मनी है विल बिकम योर मैप ऑफ मनी. ओके, सो आई विल गिव यू अ वेरी वेरी ब्यूटिफुल एग्जाम्पल. मैं एक ऐसी फैमिली से हूँ, हमारी फैमिली में बहुत सारे लोग रेलवे में सर्विस करते थे. ठीक है, सो मैंने अपनी पूरी लाइफ ये देखा है कि हम जिस घर में रह रहे हैं उससे हम सेम ऑफिस में जा रहे हैं, सेम व्हीकल यूज करके जा रहे हैं, हम उसी एरिया में रह रहे हैं. सो इट इज अनबिलीवेबल लेवल ऑफ सिक्योरिटी एंड स्टेबिलिटी एंड प्रिडिक्टेबल लाइफ एंड एवरीथिंग. एंड एज आई बिकेम अ थेरेपिस्ट एंड एज आई स्टार्टेड वर्किंग विद माई ओन मनी आई रियलाइज दैट आई वॉज ऑल्सो चेजिंग द सेम थिंग. लिविंग इन वन सिटी, गोइंग टू दैट सेम ऑफिस, हैविंग दैट सेम सॉर्ट ऑफ रूटीन एवरी सिंगल डे एंड हाउ फ्यूरियस आई वुड गेट इफ माई रूटीन हैड एनी काइंड ऑफ शिफ्ट. शिफ्ट इन टाइमिंग, शिफ्ट इन द पीपल हु आर देयर एट वर्क, शिफ्ट इन ऑफ एनी सॉर्ट रियली टुक अ लॉट आउट ऑफ मी टू एडजस्ट टू. जैसे हम ट्रेनर्स हैं तो हम ट्रेनिंग्स करते हैं, किसी महीने में 2 ट्रेनिंग्स हुई, किसी महीने में ज्यादा ट्रेनिंग्स हुई, किसी महीने में ट्रेनिंग्स नहीं हुई. सो इट्स नॉट अ वेरी प्रिडिक्टेबल सॉर्ट ऑफ अ थिंग. अनलेस एंड अनटिल यू आर वेरी गुड एंड यू क्रैक्ड अ सर्टेन लेवल ऑफ कन्वर्जन्स इट डजंट गेट स्टेबल.
एटलीस्ट फॉर मी, आई वॉज स्टिल अ वेरी यंग पर्सन स्टार्टिंग आउट इन दिस फील्ड, सो आई वॉज येट टू क्रिएट दैट सॉर्ट ऑफ अ स्टेबिलिटी फॉर माई सेल्फ थ्रू ट्रेनिंग्स. सो इट मेड मी रियलाइज दैट माई डिस्कम्फर्ट विथ दिस इज नॉट आई डिडंट हैव द मनी टू अफोर्ड थिंग्स, बट माई डिस्कम्फर्ट विथ द लाइक यू नो द लैक ऑफ कंसिस्टेंसी वॉज ऑल्सो बिकॉज माई मैप ऑफ मनी वॉज दैट एक घर में रहो, एक ऑफिस में जाओ, एक सर्टन अमाउंट ऑफ इनकम हर महीने आनी चाहिए, विच ऑल्सो मीन्स फॉर दैट इनकम टू ग्रो सब्सटैंशली इट्स गोइंग टू टेक सम अमाउंट ऑफ टाइम, और इट्स गोइंग टू टेक सम सॉर्ट ऑफ एन एग्जाम और अ मेजर चेंज इन योर कॉन्शियसनेस. मतलब ये नहीं हो सकता कि इस महीने में 10,000 कमा रही हूँ और अगले महीने में एकदम से 1 लाख कमा लूँ, ऐसा नहीं होगा, राइट? सो एवरीथिंग हैज इट्स प्रोज एंड कॉन्स, बट यू नीड टू रियलाइज व्हाट इज योर मैप ऑफ मनी. जैसे मैंने रियलाइज करा कि अच्छा मेरा मैप इस मेरी ये सीलिंग है कि हर महीने इतने 1,000 रुपए तुम्हारे पास आ रहे हैं, ये इसमें तुम्हें लाइक दिस इज हाउ आई वॉन्ट टू बी, दिस इज द स्टेबल स्टेबिलिटी सिक्योर जॉब दैट आई वॉन्ट. ओके, विच ऑल्सो ब्रॉट मी टू अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. Do you think being rich is going to solve all of your problems? Think about it. No. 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 Okay. So, if being rich is not going to solve your problems, then what will? And what stops you from doing that? Okay. So there's also a very famous book which says it takes intelligence to solve problems. Okay. And when you solve problems, you are empowered to create the life that you want. It is intelligence which creates money and not the other way around. Okay. It's the same thing as saying, like when I was studying in school or in college, I used to be intelligence as in just wisdom and learning, taking the learning out of a situation which solves a problem. So let's say, I'll give you two examples here. Let's say you are working at a workplace, okay, and आपकी सैलरी है 10,000 रुपए, बट आपको लगता है कि आपकी सैलरी 40,000 रुपए होनी चाहिए, ठीक है? अब क्या होगा, आप 1 महीना काम करोगे 10,000 रुपए, 2 महीना काम करोगे, 3 महीना काम करोगे, आपको लग रहा है कि नहीं यार मेरे को 40 मिलने चाहिए लेकिन मेरे को 10 ही मिल रहे हैं, ठीक है? 3 महीना, 4 महीना, 6 महीना, 8 महीना, मान लीजिए 1 साल कर लिया आपने, टेक्निकली अगर 30-30 हज़ार माने तो 12 महीने के ऑलमोस्ट 3,60,000 आप डाउन हो, जो आपको ज्यादा कमाने चाहिए थे, करेक्ट? अब आप क्या करोगे ऐसी स्थिति में? दो तीन इवेंचुअलिटीज हो सकती हैं. लेट्स टेक इट फ्रॉम द ऑडियंस, आपको क्या लगता है क्या रिएक्शन हो सकता है? मैं 1 साल से एक ऐसी जॉब कर रही हूँ जहां मुझे लगता है मुझे 40,000 मिलने चाहिए बट मुझे सिर्फ 10,000 रुपये मिल रहे हैं, और मैं ऑलरेडी अपने फाइनेंशियल गोल से एक सर्टेन एक्स अमाउंट ऑफ मनी पीछे हूँ, तो आपको क्या लगता है कि मेरा क्या रिस्पॉन्स हो सकता है? लेट से 1 साल बाद अब मेरा बस हो गया है, ठीक है? तो मेरा क्या रिस्पॉन्स हो सकता है? चेंज ऑफ वर्क प्लेस, सुपर. वॉट एल्स, और इज देर एनीथिंग एल्स दैट कैन बी डन? अगर आपको लगता है कि सिर्फ यही एक चीज हो सकती है तो भी दैट्स क्वाइट एन आंसर इन इट सेल्फ, और अगर आपको लगता है कि नहीं देर इज अ सेकेंड ऑप्शन, then that's also quite an answer in itself. तो क्या आपको लगता है this is the only way handling the cash that you are getting? ठीक है, ask for the hike, right? Find way to contribute more or be more resourceful. Okay. So in most of the cases, अगर इस सिचुएशन में आप पहुंचोगे, या तो आप अपने बॉस को कन्फ्रंट कर दोगे कि देखिए
मुझे ऐसा लगता है कि मैं जो काम वैल्यू ऐड कर रही हूँ उसकी इतनी, उसका एनर्जी एक्सचेंज इतना है, और अगर आप इसको नहीं प्रोवाइड कर सकते हैं तो मेरे लिए काम करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाए, या फिर आप एक बार में अपनी जॉब जो है वो स्विच कर लेंगे, करेक्ट? लेकिन देयर इज अ बुक, इट्स कॉल्ड रिच डैड एंड पुअर डैड, रिच डैड पुअर डैड, ओके? उस बुक में ये सेम, कितने लोगों ने ये बुक पढ़ी है बाय द वे? मानस ने पढ़ी है, ठीक है, आई कुड गेस दैट फ्रॉम योर आंसर मानस. सो ओके, सो दैट बुक टॉक्स अबाउट द सेम एग्जाम्पल, अरविंद जी ने भी पढ़ी है, ओके? वर्क ऑन योर डिजर्वेबिलिटी, श्योर श्योर सारिका जी, दिस इज अ लाइक प्योर प्योर हिप्नो आंसर. सो या तो आप अपने जो हक के पैसे हैं वो आप मांगोगे, या फिर आप उस जगह चले जाओगे जहां पे आपको हक के पैसे मिलें. ये दो जवाब हो सकते हैं इस परिस्थिति में, लेकिन ये दोनों ही चीजें आप तब करेंगे जब आप उस लिमिट तक पुश्ड है जहां पे यू कैन नॉट डू विदाउट द मनी दैट यू आर मिसिंग आउट ऑन. इस सिचुएशन को हम एक डिफरेंट तरीके से देखते हैं, ठीक है? लेट्स से मुझे 10,000 रुपए मिल रहे हैं एट दिस टाइम, मुझे 40 चाहिए थे, लेकिन मुझे मेंटरिंग किया जा रहा है बहुत 10-15 तरीके से, लेफ्ट राइट सेंटर. मैं एक कंपनी में हूँ जिसका मैं पूरा, मतलब टॉप टू बॉटम, मतलब मैं स्कैन कर रही हूँ, समझ रही हूँ कि अच्छा ऐसे काम होता है, ऐसे फाइल फोल्डरिंग होती है, ऐसे एम्प्लॉय से डील किया जाता है, ऐसे मीटिंग्स होती हैं, ये होता है वो होता है, राइट? सो लेट्स से इट इज टीचिंग मी इन टर्म्स ऑफ लर्निंग. सो नाउ अनलेस एंड अंटिल आई एम ऑपरेटिंग आउट ऑफ फियर और डिजायर्स, आई कैन चूज टू स्टिल स्टे एट दिस जॉब रिगार्डलेस ऑफ वेदर आई एम गेटिंग द मनी और नॉट, बिकॉज इट इज पेइंग मी एन एक्सपीरियंस, करेक्ट? एट द सेम टाइम देर आर अ लॉट ऑफ पीपल, बिकॉज रिगार्डलेस ऑफ वॉट वी से देर आर अ लॉट ऑफ पीपल हु डिस्पाइट नॉट गेटिंग द हाइक, डिस्पाइट एवरी थिंग, दे स्टिल डोंट चेंज देयर जॉब, दे स्टिल डोंट क्विट देयर जॉब बिकॉज ऑफ द फियर कि कल को ये 10,000 रुपए भी नहीं होंगे मेरे पास, राइट? सो इन दैट केस हाउ डज वन एम्पावर देमसेल्फ? By realizing, by fixing a very small aspect, not fixing in fact, by healing a very small aspect within their life, which is their association with earning money. Many of you may have gotten your Sri Mantra sessions done here, right? So you must have realized कि हमारी earning में very various different kinds of blocks होते हैं, जिनके नहीं हुए हैं अभी आपके होंगे आने वाले 2-3 दिनों में. So you will realize there are various different kinds of blocks when it comes to earning, and one of them is feeling that you don't deserve the amount of money which is coming towards you. Second most common block is the fact that you feel a certain sense of, इसको हम एक फ्रेज कहते हैं, नो चॉइस फ्रेज, कि कोई चॉइस नहीं है, मुझे ये करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर मैंने ये नहीं करा तो एक्स वाई जी चीज हो जाएगी. लॉट ऑफ पीपल से आई कांट अफोर्ड इट, आई कांट अफोर्ड टू डू दिस, आई कांट अफोर्ड टू क्विट माई जॉब, आई कांट अफोर्ड टू लूज दिस. रिच डैड पुअर डैड टॉक्स अबाउट चेंजिंग योर बिलीफ फ्रॉम आई कांट अफोर्ड इट टू हाउ कैन आई अफोर्ड इट, जिसको हम हिप्नोथेरेपी में कहते हैं व्हाट एल्स इज पॉसिबल, व्हाट एल्स इज पॉसिबल. सो लेट्स से मैं जॉब छोड़ सकती थी पर नहीं छोड़ पाई, हाइक ले सकती थी पर नहीं ले पाई, पर अब मुझे हर तरीके से इस जॉब में ही कंटिन्यू करना है, तो मैं क्या करूं? आई कैन आस्क माई सेल्फ व्हाट एल्स इज पॉसिबल. सबसे बड़ा व्हाट एल्स इज पॉसिबल इज थेरेपी.
जिसमें आप बहुत सारी चीजें हील करोगे, लाइक उस हम आएंगे टुवर्ड्स एंड सेशन की थेरेपी एग्जैक्टली कहाँ फिट होती है. तो हम बहुत सारी जगह खुद से पूछेंगे कि व्हाट एल्स इज पॉसिबल इन थेरेपी. सेकेंड थिंग इज, लेट से हम थेरेपी नहीं ले सकते एट दिस पॉइंट, तो दूसरी चीज हम क्या कर सकते हैं, रियलाइजिंग व्हाट अदर सोर्सेज ऑफ इनकम कैन आई क्रिएट फॉर माई सेल्फ, राइट, जिसको फाइनेंशियल एजुकेशन में लोग कहते हैं क्रिएटिंग मोर एसेट्स, विच विल टेक केयर ऑफ अ सर्टेन शेयर ऑफ योर फाइनेंशियल स्टोरी. ओके, सो दैट इज दैट. नाउ हमने इतनी सारी चीजें सुन दो, फाइनेंशियल ग्रॉस एस्पेक्ट हमने समझ लिया. जैसे हमने कहा हम बॉटम टू टॉप की बात कर रहे हैं फिलहाल, कि अच्छा आप एक्शंस में क्या चेंज कर सकते हो, आप माइंडसेट में आपने अब क्या क्या चीजें रखी हैं. हमने बहुत सारी फिजिकल बॉडी की बहुत सारी चीजों की बात करी है. अब इसके एक लेवल ऊपर जाते हैं, विच इज एनर्जी. ठीक है, इससे पहले कि मैं एनर्जी में घुसू, एनी क्वेश्चन विथ वॉट आई हैव सेड सो फार, आई होप यू आर एबल टू ज्वाइन द डॉट्स एंड लाइक मेक सेंस आउट ऑफ योर ओन मैप ऑफ मनी, रियलाइजिंग एंड ज्वाइनिंग द डॉट्स फॉर योर स्टोरी, बिकॉज दैट्स वॉट वी आर ट्राइंग टू गेट एट. यस आशुतोष, टेल मी. मैप ऑफ मनी रेकिंग मतलब पैसा ने क्या क्या हमारे मतलब ये मैप ऑफ मैप है मनी का. मैप ऑफ मनी, देखिए मैप ऑफ मनी सिर्फ ये हुआ कि आप पैसे को कैसे अप्रोच करते हैं, कैसे हैंडल करते हैं, और पैसे के बारे में आपकी क्या धारणा है. तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं जितनी धारणाएं संभव हो सकती हैं, जितनी चीजें संभव हो सकती हैं, मैं आपके लिए लिस्ट आउट कर दे रही हूँ. आपके लिए जितनी चीजें ट्रू हैं, दैट इज योर मैप ऑफ मनी. तो ठीक है, मतलब हम लोग जितना कमा सकते हैं वो मैप ऑफ मनी है. नहीं, आपको आपका पैसों को हैंडल करने का तरीका, पैसों के बारे में आपकी धारणा, ओके आपका मैप ओके ऑफ थैंक मनी. ठीक है, यू. नो वरीज, थैंक यू, मोस्ट वेलकम. एनीबडी एल्स, एनीथिंग बिफोर आई मूव ऑन, एनीथिंग दैट यू वुड लाइक टू ऐड फ्रॉम योर साइड? यस यस अर्षी, प्लीज. I just want to like while you were sharing your own experiences and everything, and while you were sharing how the things are flowing across, so I was just going through my own experiences I have had before working and since the time I have started working. So yeah, I am able to understand there was some sort of fear which I overcame, but then came my desires, which maybe. Which still exist. I won't say they don't exist. Definitely, that's what I'm working for. And but I'm even trying to like understand because I am able to map that amount of money. I'm able to track for myself. And but still, somehow, maybe that spending of money is something. Though I know I have enough. I have that right now. Whatever I have will be sufficient if maybe tomorrow I don't have anything. But still, that I think that spending on self or and all that. So I'm getting my own answer here, which I'm also trying to acknowledge is that the part of that self-love is yet to achieve. So I hope maybe. Somebody else might also resonate because whatever comes across me, I try to verbalize it, and that's how it stays and comes out of me. And then if it has to go away, it goes away. Something if it has to stay, because somehow I have worked on it and I am becoming a person which tries to only take what requires to be taken. बिल्कुल बिल्कुल. सी, इट्स ऑल्सो अबाउट वॉट यू आर मेंट टू रिसीव फ्रॉम दिस मोर देन वॉट आई एम ट्राइंग टू गिव यू, Yeah. राइट. आई हैड सो मेनी थिंग्स रिटन डाउन, बट आई कैन ऑलरेडी सी आई हैव स्पोकन अ लिटिल डिफरेंट फ्रॉम वॉट आई हैड इन माइंड. सो इट्स कंप्लीटली अ फ्लो फॉर दिस क्लास, लाइक आई एम कंप्लीटली सरेंडरिंग राइट नाउ. सो टेक वॉट रेजोनेट्स. यस यस कविता जी, चलो. The thing which I could resonate here from your talks and experiences on everything,
जैसे मुझे हमेशा से ऐसे लगता है, पहले तो मुझे ऐसे ही लगता था कि क्या करूंगी मैं इतने पैसों का, आई हैड वेरी लिमिटेड डिजायर्स एंड आई वाज वेरी सेटिस्फाइड पर्सन, बट ग्रेजुअली जैसे जैसे डिससेटिस्फेक्शन बढ़ा कि नहीं आई नीड मनी, आई वांट टू अर्न एंड ऑल, आई स्टार्टेड अर्निंग एंड ऑल, अब मुझे ऐसे लगता है पैसे ज्यादा आ जाएंगे तो हम कहाँ खर्च करें, खर्च भी कितना करेंगे और कहाँ करेंगे। दूसरी चीज जो है कि मुझसे मैनेज नहीं होगा, मुझे इन्वेस्टमेंट नहीं आता, मुझे फिनेंस, बीइंग अ हाउसवाइफ फ्रॉम अ मारवाड़ी फैमिली, आई नेवर न्यू व्हाट इज फिनेंस, आई नेवर टॉक अबाउट बिजनेस विद माय हस्बैंड आल्सो, हिज बिजनेस कई लोग करते हैं, हस्बैंड वाइफ, फिनेंस का कोई नॉलेज ही नहीं है। तो मुझे हमेशा ऐसे लगता है कि मेरे पास अगर पैसे होंगे, राइट नाउ आई एम अर्निंग आल्सो, आई हैव स्टार्टेड सिंस 3 इयर्स, मुझे लगता है बहुत ज्यादा पैसे होंगे तो मैं कैसे अर्न करूंगी। जैसे अगर मुझे रेजर पे भी यूज करना है, अगर मैं कुछ कोर्सेज भी लॉन्च कर दूँ, तो हाउ विल आई डू दैट, आई डोंट नो एक्चुअली, नो क्लैरिटी। तो मे बी दैट इज वॉट इज क्रिएटिंग, मतलब दिस मे बी वन थिंग विच आई थिंक इज, एंड यू हैव सो ब्यूटिफुली लाइक हाईलाइटेड थ्रू योर, थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग योर स्टोरी. यू हैव वेरी ब्यूटिफुली हाईलाइटेड जो हम कॉन्सेप्ट की बात करते हैं, द थ्री डोर्स ऑफ मनी. कहते हैं कि मनी के एस्पेक्ट को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं. वन इज अर्निंग ऑफ मनी, वन इज सेविंग ऑफ मनी, एंड द थर्ड इज स्पेंडिंग मनी. ठीक है, नाउ यू कैन रिलेट अर्निंग मनी टू द रूट चक्रा, रोटी कपड़ा मकान, बेसिक्स ऑफ लाइफ, प्रोवाइडिंग फॉर द बेसिक्स. तो नीड्स, जितने लोगों ने नीड्स की बात करी है, मनी इज मीटिंग माई नीड्स, जितने लोगों को मनी से घर बनाना है, यू आर ऑल एट द रूट चक्र, राइट? देन ऑल द पीपल हु टॉक अबाउट डिजायर्स कि मेरे को रोज क्वार्ट्ज का बाथटब बनवाना है, या मुझे थाईलैंड में ट्रिप लेनी है, या फिर मुझे अपनी शादी में 5 लाख का लहंगा पहनना है, दीज आर ऑल डिजायर्स, स्पेंडिंग. या फिर लेट्स से बहुत सारे लोग, हाँ राजेश सर ने इन्वेस्टिंग की भी बात करी थी, मैं आपको ट्रेनिंग कॉन्टेक्स्ट में लाइक बेसिक्स में जा रही हूँ. राजेश सर तो बहुत सारी चीजों में एक्सपैंड करते हैं. सो जैसे बहुत सारे लोग ऐसा होता नहीं कि उन पे कर्जों पे कर्जे पे कर्जा चढ़ता रहता है और कर्जा कभी खत्म ही नहीं होता. दीज आर द पीपल जिनका सेक्रल चक्रा विथ मनी इज अफेक्टेड, स्पेंडिंग इज अफेक्टेड. सो देर विल बी वन एस्पेक्ट ऑफ देम विच स्पेंड इम्पल्सिवली, इम्पल्सिवली ये बहुत सारी चीजें खर्च कर देंगे. और क्योंकि इन्होंने ट्रैक नहीं रखा, इम्पल्सिवली स्पेंड करा, इसलिए अब कर्जा चढ़ेगा. कई बार ऐसा होता है कि कर्जा इम्पल्सिव स्पेंडिंग से नहीं चढ़ा है, लेकिन बहुत सारा कर्जा है, कई जनरेशंस का कर्जा है, या फिर हमने ही बहुत सारा कर्जा ले लिया है. तो अब क्या है, हमने हमारे फ्यूचर से बोरो कर लिया है, मतलब स्पेंडिंग तो इफेक्ट हो गई है ना हमारी, जो भी हमारी इनकम आएगी वो उस कर्जे को उतारने में चली जाएगी. मतलब हमारी फाउंडेशन तो हम सॉलिड नहीं कर पा रहे ना. तो स्पेंडिंग डोर में ड्रेनेज है. फिर आता है सेविंग डोर. बहुत सारे लोग हैं जो ये कहते हैं कि अच्छा पैसा आता है, बहुत आता है, पैसा आता है और वैसे का वैसा चला जाता है, मेरे को नहीं दिखता कि वो पैसा कहाँ से आया, कैसे आया, कितना आया, वो मेरे को नहीं पता, ऐसे आता है और ऐसे ही जाता है, जैसे मतलब मेरे से तो कोई उसका लिंक ही नहीं है, राइट? सो जिसका मतलब ये हुआ कि मनी डजेंट स्टे विथ मी इज द बिलीफ. या लोगों की ये बिलीफ होती है कि पैसा आता तो है पर पैसा रहता नहीं है, पैसा टिकता नहीं है हमारे घर में. बहुत लोग ये कहते हैं ना कि अच्छा अगर नोट तुड़वा लिया तो जल्दी जल्दी खर्च हो जाएगा, तो बड़ा बड़ा नोट रहना चाहिए 500 का हमारे वॉलेट में. कई लोग ऐसा बोलते हैं कि नहीं हाथ में कैश नहीं होना चाहिए, अकाउंट में डाल दो तो खर्च नहीं होगा. बहुत सारे लोग कहते हैं नहीं अकाउंट डालोगे तो जीपे वगैरह में खर्च हो जाएगा, इससे अच्छा कैश लेके अपने घर में रख दो और उसको लॉकर मार लो. वॉट आर यू डूइंग, यू आर नॉट कंफर्टेबल विथ हैंडलिंग मनी. नंबर टू, यू डोंट ट्रस्ट योर सेल्फ विथ हैंडलिंग मनी. सो द ओनली वे फॉर यू टू सेव मनी इज बाय कीपिंग इट लॉक्ड अप अवे इन अ डिफरेंट प्लेस. एंड इफ दैट मनी इज विथ यू, लेट्स से किसी और का मनी, लेट्स से मैं हूं, मैं आपकी बहुत अच्छी दोस्त, लेट्स से मानस इज माई वेरी गुड फ्रेंड, मेरे को आज 1 करोड़ रुपए मिले हैं, मुझे बहुत मानस पे भरोसा है, मैं बोलती हूँ मानस मेरे 1 करोड़ रुपए अपने पास रख लो,
तुमसे मैं सोचने के लिए ले लूंगी। अब मानस की एंजाइटी नेक्स्ट लेवल हो रही है कि मतलब मेरी तो पैसे खर्च करने की आदत है, और मतलब मैं तो अपने पास कैश रखता ही नहीं, मैं तो अकाउंट में रखता हूँ ताकि मतलब खर्च वर्च ना हो जाए, और अब इसने मेरे को 1 करोड़ कैश मेरे हाथ में दे दिया है और मैंने इसके पैसे खर्च कर दिए, तो द अमाउंट ऑफ एंजाइटी दैट मानस विल फील इन दैट मोमेंट, एंड 1-2 रुपए नहीं है, 1 करोड़ रुपए है, एंड दैट इज अ वेरी बिग साइन ऑफ योर एंजाइटी इन हैंडलिंग मनी। मोस्ट ऑफ द पीपल टूडे वेन यू सी आर आइदर अफ्रेड ऑफ मनी, और अफ्रेड बिकॉज ऑफ मनी, और अफ्रेड ऑफ द लैक ऑफ मनी, बट देयर एसोसिएशन विथ मनी इज फियर, एंड द आइडिया इज टू नॉट बी अफ्रेड ऑफ मनी, द आइडिया इज टू बी कंफर्टेबल विथ मनी। विद दिस सेशन व्हाट आर वी ट्राइंग टू डू, वी ट्राइंग टू टॉक अबाउट व्हाट एवर इट इज दैट स्टॉप्स यू फ्रॉम बीइंग कंफर्टेबल विथ मनी, एंड दैट इज द सोलार चक्र ऑफ मनी। जैसे कविता जी ने शेयर करा कि ओके, अगर इतना सारा पैसा आएगा तो मैं हैंडल कैसे करूंगी, मतलब मैं नहीं जानती कि मैं कैसे वो कोर्सेज इंट्रोड्यूस करूंगी, या यू नो हाउ विल आई डू इट। जैसे एक थॉट मेरा भी था कि मतलब ओके, अगर घर बना लिया तो अगर 5 हज़ार मुझे किसी और शहर में रहना हुआ तो फिर मैं वहां पे घर खरीदूँ, ऐसे करके मेरे 4-5 घर हो जाएंगे, 4-5 घर हो जाएंगे तो 4-5 घर के लिए 4-5 केयरटेकर लेने होंगे। चलो किसी को रिजॉर्ट बना दिया, किसी को मैंने किराए पे उठा दिया, तो भी मैं खुद रह रही हूँ, एक मेरा मेन घर है, एक मेरा बीच हाउस है, एक मेरा कुछ है, कर लिया चलो ठीक है 5-6 घर हो गए, कोई बात नहीं। अब 5-6 घरों के लिए 5-6 जगह का फर्नीचर लेना होगा, फिर उसकी मेंटेनेंस करनी होगी, फिर 5 हज़ार का इलेक्ट्रिसिटी वाटर बिल सब कुछ, यू नो प्रॉपर्टी टैक्स सब कुछ देना होगा, चलो अच्छा ये भी दे दिया ठीक है, फिर मुझे स्टाफ हर जगह के लिए रखना होगा, फिर मुझे इतने सारे लोगों की सैलरी देनी होगी, फिर मुझे इतने सारे लोगों से डील करना होगा, फिर एज आई ब्रेथ आउट माई ओन थॉट्स, एज आई वॉज ब्रीदिंग दम आउट, The adult in me told this inner child, कोई बात नहीं, अगर इतने पैसे होंगे तो एक पर्सन हायर हो जाएगा जो ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को टेक केयर कर ले। दैट्स वेयर माई सीलिंग वेंट अप, एंड देन आई एक्चुअली डिड EFT फॉर दिस थॉट। ओके, सो इवन द फियर ऑफ सक्सेस, जैसे हमने बात करी थी फर्स्ट डे पे, फियर ऑफ फेलियर, फियर ऑफ सक्सेस की, फियर ऑफ सक्सेस, एंजाइटी विथ मनी, अवॉइडिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी, दीज आर ऑल योर ब्लॉकेजेस इन योर सोलार, वेर द पर्सन हैज प्रॉब्लम इन द सोलार ऑफ द मनी विच इज होल्डिंग द मनी। दिस इज नॉट अबाउट बींग कंजूस, सो दिस इज नॉट दैट कि अच्छा स्पेंड करने में प्रॉब्लम है, दिस इज नॉट दैट, दिस इज वेदर यू ट्रस्ट योर सेल्फ विद मनी, एंड हाउ कंफर्टेबल आर यू विद द एस्पेक्ट ऑफ मनी, हाउ कंफर्टेबल आर यू विद इनिशिएटिंग कॉन्वर्सेशंस ऑफ मनी। व्हेन आई बिकेम अ थेरेपिस्ट फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम आई डिड नॉट लाइक टॉकिंग अबाउट मनी विद माई क्लाइंट्स, आई ऑलवेज हैड समबडी टॉक टू देम अबाउट इट, कि अच्छा आप रिसेप्शन से बात कर लीजिए, वो आपको पेमेंट एक्सप्लेन कर देंगे, अच्छा फॉर शेड्यूलिंग द टाइम यू कैन टॉक टू दिस पर्सन रिगार्डिंग दीज डिटेल्स, आई सेंड देम टू यू वाया व्हाट्सएप, एंड आई वुडंट बी द पर्सन, इट वुड बी समबडी एल्स सेंडिंग देम डिटेल्स वाया व्हाट्सएप। टिल वन फाइन डे आई डिसाइडेड कि अब बस, अगर मेरे पास रिसेप्शन का पर्सन नहीं होता तो मैं क्या करती, एंड आई पिक्ड अप द कॉल एंड आई सेड दिस इज माय चार्ज, आई एम सेंडिंग यू द डिटेल्स, यू कैन एनरोल फॉर 5 सेशंस एट दिस चार्ज, दैट वाज माय सोलार। ओके, सो ऑल ऑफ दिस टू मेक यू अंडरस्टैंड द एनर्जी ऑफ मनी। मनी यू कैन जस्ट, व्हाट ऑल ऑफ यू कैन डू इज, बिफोर आई टेक यू थ्रू दिस लास्ट सेगमेंट, इट विल टेक यू अबाउट 20 मिनट्स ऑफ योर टाइम, What you can do is just take, have some water, take a break, and we meet exactly in 1 minute. Like just have some water, take a break. Break the, like too many message units ho gaye. And Arshi and Uma, I'll take your questions in about a minute. Please have some water.
यस एवरीवन. यस मानस, आशुतोष, प्रियम, उमा, पूर्वा, राधा, अरविंद जी, श्वेता, रूपाली एंड राधिका. यस वी आर बैक. ओके सो आई थिंक अर्शी हैड अ क्वेश्चन एंड उमा हैड अ क्वेश्चन. आइदर ऑफ यू कैन चूज टू जस्ट गो फर्स्ट. यस I was just having thought in my mind while you were speaking. जैसे लोग कहते भी हैं कि the time is now या फिर be in the moment. बेशक उनके पास इतना नहीं होता है स्पेंड करने के लिए या फिर मतलब मेरे कुछ फ्रेंड्स ही हैं, मतलब जैसे मैं अगर ये कोट भी करूँ तो के आगे के बारे में क्यों सोचना है और अभी का देखते हैं, इंजॉय करते हैं और ये सब, फिर बाद में लेकिन ऐसा वक्त भी आता है कि उनके पास नहीं होते हैं, एंड देन दे आस्क यू टू लेंड मनी. सो लाइक वेयर डू सच पीपल फॉल, या तो बिकॉज दे आर चूजिंग हैप्पीनेस टू लिव इन दैट मोमेंट, तो हाउ डू वी सी देम, लाइक आर दे कंफर्टेबल विद द मनी और How do सी we look at them? आपने वो फिल्म देखी है दिल धड़कने दो, Yeah. राइट? इन दैट केस अनिल कपूर हिज कंपनी वॉज बैंकरप्ट, है ना? उनकी कंपनी बिकने को थी, घाटे में चल रही थी. उस समय वो एक बहुत ही लैविश 10 डे क्रूज पे गए, सबके 24 घंटे रहने के और सारे एक्सपेंसेस को बेयर करते हुए, और भी जितने एक्सपेंसेस पूरे ट्रिप में थे सबको बेयर करते हुए, राइट? टेक्निकली वो अपनी हैप्पीनेस चूज कर रहे थे बिकॉज सोसाइटी में अपनी एक पोजिशन या वो मेंटेन करके उन्हें खुशी मिल रही थी. बट वुड यू कॉल देम हैप्पी? वुड यू कॉल देम कंफर्टेबल विद मनी? डू यू थिंक देयर आइडिया ऑफ मनी इज वेरी हील्ड? नॉट रियली. फिर यहीं से मेरा दूसरा सवाल आता है वसुंधरा, कि हम हर किसी को थेरेपी की तरफ नहीं ले जा पाते. लाइक यू यू कांट टेल एवरीवन दैट यू हैव दिस प्रॉब्लम, या फिर लाइक यू चूज फॉर योरसेल्फ नॉट फॉर द अदर्स एट वन पॉइंट ऑफ टाइम. लाइक आई चूज टू से नो नाउ, फॉर एग्जाम्पल, इफ दे आर आस्किंग मी मनी फॉर मनी, आई चूज टू से नाउ. बट वॉट इफ वन फाइन डे, लाइक I'm just trying to think in that term that okay, I have enough. Today I'm thinking I have enough and I choose to कि हाँ ठीक है, अभी इतना है, चल रहा है बहुत अच्छा, आई विल गो, आई शुड गो फॉर ट्रैवलिंग एंड लाइक चूज टू बी हैप्पी एंड लाइवली फॉर माई सेल्फ, आई शुड टेक अप दिस कोर्स एंड एवरीथिंग. तो क्योंकि मैं अभी प्रेजेंट को भी देख रही हूँ और हाँ जो मेरे पास है उससे मैं कंफर्टेबल भी हूँ, मैं अभी आगे का नहीं सोच रही हूँ. So shall I say that I am like fine with it? I'm comfortable with Even money. as you are speaking to me now, there is a certain sense of like not being sure कि यार अभी मेरे पास है पर कल को नहीं हुआ तो. सो इन स्पेंडिंग हमेशा वो चीज आएगी कि मतलब अभी है पर कल हुआ तो या नहीं हुआ तो. सो नाउ इन दिस केस सबसे पहले अर्निंग का ही ब्लॉक सॉर्ट करना जरूरी है, ठीक है? इट्स नॉट अबाउट द सेविंग येट, बिकॉज टेक्निकली मान लीजिए मुझे आइसक्रीम खानी है और लेट्स से मेरी तनख्वाह 50,000 रुपए है, आइसक्रीम 10 रुपए की है, तो 10 रुपए की आइसक्रीम अगर मैं महीने के 30 दिन भी खा लूं तो भी मेरा कुछ नहीं जाएगा, राइट? एंड दैट इज स्पेंडिंग मनी. अगर मैं 50,000 रुपए में 40,000 रुपए भी खर्च कर दूं और सिर्फ 10,000 रुपए मेरी सेविंग है, फिर भी मेरा कुछ नहीं जाएगा क्योंकि 10,000 रुपए तो बच रहे ना. चलो हम डिबेट कर सकते हैं कि नहीं और सेव हो सकते थे, ज्यादा हो सकते थे, कम हो सकते थे, बट ऐसा तो नहीं है कि अच्छा 50,000 रुपए अर्निंग है लेकिन भैया हमारा खर्चा 80,000 है, ये तो नहीं है ना.
जो आप कह रहे हो वो आप ये कह रहे हो कि अच्छा मुझे आज 5 लाख रुपए मिल गए हैं तो आज मैं सोच सकती हूँ कि अच्छा ट्रैवल कर लूँ, ये कोर्स कर लूँ, वो कोर्स कर लूँ, लेकिन मुझे नहीं पता कि कल मुझे मिलेंगे या नहीं, या अगले महीने मिलेंगे या नहीं, तो मुझे सोचना पड़ेगा कि अच्छा मैं अभी कुछ पैसे अलग कर देती हूँ क्योंकि जब तक अगला नहीं मिल जाता मेरे लिए मेरी वेल्थ होगी, और बाकी पैसों से मैं अभी जितनी गुजर बसर कर सकती हूँ उनमें लगाऊं, जो जो नीड्स पूरी कर सकती हूँ उनमें लगा दूं, और जब तक ये कर रही हूँ तब तक मैं एक और प्लान फिगर आउट करूँ ताकि मुझे अपनी वेल्थ में ना डिप करना पड़े. करेक्ट. सो टेक्निकली हेल्दी तो वो है. सो अगर आपके केस में ये हो रहा है कि लेट्स से ये सिचुएशन क्रिएट हो रही है विच मीन्स अर्निंग के साथ श्योरिटी नहीं है ना, मनी का फ्लो कंसिस्टेंट नहीं है. सो अर्निंग मनी पे वर्क करने की जरूरत है, अर्निंग के ब्लॉक्स पे वर्क करने की जरूरत है. ठीक है, दैट्स अबाउट इट. सो हीलिंग, अगर आप मुझसे पूछे मैं हर पर्सन को हीलिंग रिकमेंड कर सकती हूँ, हर पर्सन को मैं बोल सकती हूँ कि आप थेरेपी लीजिए. क्यों? क्योंकि मेरे पास मेरे क्लाइंट्स के और मेरे अपने हजारों करोड़ों एग्जाम्पल्स हैं देने के लिए. सो डोंट ट्राई टू थिंक ऑफ सॉर्टिंग द मनी ऑफ 20 पीपल इन योर यूनिवर्स, फर्स्ट सॉर्ट आउट द मनी फॉर योर ओन सेल्फ. व्हेन आई एम सेइंग समथिंग टू यू, हो सकता है आपके दिमाग में 25 रेफरेंसेस आ रहे हैं कि इसका ये प्रॉब्लम है, इसका भी ये है, एंड यू कैन थिंक ऑफ टेलिंग देम, गोइंग टू देम एंड डायरेक्टली सेइंग कि तुम्हारा ये ब्लॉक है, या फिर ऐसा कर लीजिए या ऐसा कर लीजिए, बट दैट्स नॉट रियली गोइंग टू सॉल्व द प्रॉब्लम. विद दिस नॉलेज ट्राई टू सॉर्ट आउट योर मनी फर्स्ट, एंड देयर विल बी अ डे व्हेन पीपल विल कम टू यू एंड आस्क यू आपने क्या किया मनी के लिए, आपने कैसे मैनेज करा, तब आप उन्हें बता पाओगे और तब उनकी फेथ भी बिल्ड होगी. ठीक है, तो मैं आपको एक कॉन्सेप्ट और एक्सप्लेन करती हूँ, फिर मैं उमा और आशुतोष का क्वेश्चन लूंगी. ठीक है, सो नाउ हमने बॉडी और स्पेंडिंग और एक्शंस और इन सारी चीजों की हमने बात कर ली है. नाउ वी आर स्टेपिंग इनटू मनी एज एन एनर्जी. ओके, एज वी स्टेप इनटू इट, सो द फैक्ट इज दैट जैसे हमने प्रीवियस सेशन में बात करी, मनी इज अ फेमिनिन एनर्जी. सो मनी आएगी, मनी इज अ फेमिनिन एनर्जी. द थिंग अबाउट दिस वर्ल्ड इज दैट इट एग्जिस्ट इन डुअलिटी. हमारे यूनिवर्स में, हमारे वर्ल्ड में हर चीज डुअलिटी में है, एक कॉम्प्लीमेंट्री एस्पेक्ट में एग्जिस्ट करता है. सो जहां पे हमारे पास मैस्कुलिन एस्पेक्ट है वहीं पे हमारे पास फेमिनिन एस्पेक्ट भी है. ठीक है, अगर कोई चीज डोमिनेंट है तो इक्वली कोई चीज पैसिव भी है, अगर कहीं लाइट है तो कहीं डार्क भी है, राइट? अगर कोई स्ट्रांग है तो कोई वीक है, कोई कॉन्फिडेंट है तो कोई शाय भी है. सो नाउ इफ मनी इज अ फेमिनिन एनर्जी, इट कैन वेरी वेल बी हैंडल्ड ओनली बाय अ वेरी स्टेबल यांग. मतलब कि इफ मनी इज अ फेमिनिन यिन एनर्जी, उसको हैंडल करने के लिए एक इक्वली वेरी स्टेबल हील्ड मैस्कुलिन एनर्जी का होना जरूरी है. क्यों? क्योंकि फेमिनिन को कॉम्प्लीमेंट करता है मैस्कुलिन एस्पेक्ट. नाउ दैट डजंट मीन कि पैसा सिर्फ आदमी हैंडल कर सकते हैं, नहीं, हमारे अंदर भी मैस्कुलिन और फेमिनिन एस्पेक्ट हम सबके अंदर होते हैं. फॉर मी वसुंधरा देर इज अ यिन एस्पेक्ट टू मी, देर इज अ यांग एस्पेक्ट टू मी, राइट? सो नाउ आई नीड माई यांग एस्पेक्ट टू टेक चार्ज ऑफ माई फाइनेंसिस, माई करियर, टेक चार्ज ऑफ माई फाइनेंसिस, माई करियर, माई ड्यूटीज, माई रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड एवरीथिंग दैट आई वॉन्ट टू अचीव इन माई लाइफ, एंड आई नीड माई फेमिनिन एस्पेक्ट टू नर्चर माई सेल्फ, नर्चर माई लव्ड वंस, टेक केयर ऑफ माई ओन नीड्स, डिजायर्स, सर्व माई सेल्फ एंड माई लव्ड वंस एंड रियली टेक केयर एंड ब्रिंग लाइफ टू द बेसिक स्ट्रक्चर. ठीक है, सो इफ मनी एज एन एनर्जी इज अ फेमिनिन एनर्जी, अगर आपका मैस्कुलिन एस्पेक्ट बहुत स्टेबल नहीं है, बहुत हील्ड नहीं है, तो मनी आपके पास फ्लो नहीं करेगी. अब मैस्कुलिन एस्पेक्ट हील्ड नहीं होने का क्या क्या
साइन हो सकता है, या आप उसको कैसे समझ सकते हैं? इट्स लाइक कि जैसे हम बात कर रहे थे कि अच्छा मनी अगर आ गई तो मैं उसे हैंडल नहीं कर पाऊंगी, या फिर मैं इतने सारे लोगों से डील नहीं कर पाऊंगी, या फिर मनी को मैं ट्रैक नहीं कर सकती, या फिर मैं लाइक लीडरशिप नहीं टेकअप कर सकती, या फियर ऑफ सक्सेस है, या एनजाइटी है विद मनी. ऑल ऑफ दीज रिप्रेजेंट समवेयर दैट योर यंग एस्पेक्ट नीड्स हीलिंग, एंड दैट्स वाई मनी का फ्लो नहीं हो पा रहा है, बिकॉज मनी इज अ फेमिनिन एनर्जी. ठीक है, दैट्स वन थिंग. नाउ ऐसे सोच लीजिए, मैं एक लड़की हूँ, लेट्स से मैं शादीशुदा होती, लेट्स से मैं शादीशुदा होती और मेरे हस्बैंड होते, और मेरे हस्बैंड कहीं पे गए होते, हम दोनों डिनर के लिए गए होते, और वहां पे उनका किसी से झगड़ा हो गया होता और किसी ने उन्हें बहुत गालियां वगैरह दे दी होती. करेक्ट. एज अ वुमन आई विल नेवर फॉरगेट दैट माई हस्बैंड वॉज इंसल्टेड एट दिस डोर स्टेप. कल को मेरे हस्बैंड एक बार अगर उनसे उनकी दोस्ती हो भी जाए, माफी हो भी जाए, राजी खुशी हो भी जाए, लेकिन इट विल टेक अ लॉट आउट ऑफ अ वुमन टू स्टेप ऑन अ डोर स्टेप जहां पे उसकी बेइज्जती हुई है. आपने देखा होगा बहुत सारी फीमेल्स होती हैं जिन घरों में उनकी इज्जत नहीं होती, वो पलट के उस घर में नहीं जाती है. राइट. अब मनी इज अ फेमिनिन एनर्जी, सो जहां पे मनी की डिसरिस्पेक्ट हुई है, मनी पलट के वहां नहीं जाएगी. तो अगर आपका ऐसा है कि आप मनी आता है और आप फिर उस समय आप दिल खोल के खर्चा कर रहे हो, और फिर एक दिन आएगा जब बहुत सारे पैसे खर्च हो गए, आपको लगेगा यार हम सारे पैसे खर्च हो गए, अब मैं क्या करूं, और फिर आपको मनी को लेके एंजाइटी हो रही है, मनी इम्पल्सिव स्पेंडिंग हुई है, जैसे अर्शी बात कर रहे थे, इम्पल्सिव स्पेंडिंग हुई है, और उसके बाद अब आपको एंजाइटी हो रही है, तो यहाँ पे क्या हुआ, दिस इज ऑल्सो डिसरिस्पेक्ट इन अ वे टू मनी. तो ऐसी जगह में अब मनी फ्लो होने में दिक्कत होगी. वैसे ही जैसे कुछ लोगों का ये होता है कि अच्छा मनी हैज कम फ्रॉम इललेजिटिमेट सोर्सेज और मनी हैज बीन स्टोलन, राइट, सो इन दैट केस ऑल्सो देयर इज सर्टेन डिसरेस्पेक्ट और डिसऑनर व्हिच इज देयर फॉर द मनी. सो मनी आफ्टर अ पॉइंट विल नॉट फ्लो टू दैट पर्सन बिकॉज इट फील्स डिसरिस्पेक्टेड. सिमिलरली इफ यू हैव बिलीव्स लाइक मनी इज द रूट ऑफ ऑल ईविल, मनी घर तोड़ता है, पैसे से ईर्ष्या आती है, पैसे से लोगों की बुरी नजर लगती है, या पैसे से दो भाई दुश्मन बन जाते हैं, या पैसा सारे गुमान का ऐसे ऐसे बहुत सारे बिलीव्स होते हैं, दिस इज ऑल्सो डिसरिस्पेक्ट टू मनी. एंड विद दैट यू कांट एक्सपेक्ट मनी टू फ्लो टू यू इन अबंडेंस. लेट्स से यू हैव बिलीव्स लाइक ओ रिच किड्स आर वेरी देव लाइक स्नॉब होते हैं, रिच किड्स बहुत डम होते हैं, रिच किड्स बहुत प्रिविलेज्ड होते हैं, वो कभी भी अपनी रिसोर्सेस को वैल्यू नहीं करते, रिच किड्स कभी भी एनवायरमेंट का ख्याल नहीं करते, रिच किड्स बहुत एरोगेंट होते हैं, रिच लोग कभी भी डिग्निटी ऑफ लेबर में बिलीव नहीं करते, बहुत डिसरिस्पेक्टफुल होते हैं. अगर आपकी ऐसी भी बिलीव्स हैं, विच मीन्स यू कैनॉट बी रिच, बिकॉज आप तो एनवायरमेंट के लिए बहुत कॉन्शियस हैं, आप तो बिल्कुल स्नॉब नहीं है, आप तो बहुत रिस्पॉन्सिबल हैं, आप तो बहुत डिग्निटी ऑफ लेबर में बिलीव करते हैं, आप डम भी नहीं है, आप तो बहुत इंटेलिजेंट है, तो आप कैसे रिच हो सकते हैं? जैसे ये मेरी बिलीफ हुआ करती थी एक टाइम पे कि रिच किड्स डम होते हैं. मैंने बहुत सारे रिच किड्स को देखा था जो बहुत ही ओवर प्रोटेक्टेड, ओवर कुशन्ड थे. सो एज ए चाइल्ड इट वॉज आई बिलीव कि जितना अमीर बच्चा वो उतना डम होता है, वो उतना वर्ल्डली वाइज नहीं होता है. एंड श्योर इनफ व्हेन आई ग्रो अप माय बिलीफ वाज कंफर्मड इन सो मेनी डिफरेंट वेज. At the same time, I realized if I consider myself intelligent, I have to be poor. And that doesn't work. Then I worked on my association. Okay? This is the second thing. If you disrespect money, if you disrespect the feminine energy of money, it does not flow to you. Okay? And if you're not stable enough and grounded enough to handle that money, then money doesn't flow to you. So it's very important to heal your solar chakra. Money has basically to do with your solar chakra. Okay? That's that.
Now, taking this understanding one step higher. Money is a feminine energy that can be handled by a very stable yang. My yang needs to be very stable. How is my yang getting developed? How is my masculine side getting developed? Any ideas? Manas was going to unmute, I guess. Maybe taking initiatives. Taking initiatives, okay. Manas is saying father, okay. So, bingo to Manas, brownie points. आपका मैस्कुलिन एस्पेक्ट डेवलप होता है आपकी लाइफ के सबसे सिग्निफिकेंट मैस्कुलिन मेंबर को देख, जो मोस्ट केसेस में फादर होते हैं. अगर फादर नहीं है तो मान लीजिए घर पे पापा नहीं थे, बहुत जगह चाचा रहते थे आपके साथ, तो चाचा होंगे, ठीक है. लेट्स से चाचा और पापा दोनों नहीं थे, सिर्फ आपके ग्रैंडफादर रहते थे, सो ग्रैंडफादर होंगे. बट रिगार्डलेस ऑफ इट, Whoever was the most stable, visible masculine energy is going to be your yang, the inspiration for your yang. Okay, which means all of your ideas about your career, handling money, your ideas of success come from your father. And the way that your father has handled money, handled his career, handled success, the beliefs that he had about money are the beliefs that you are going to have. So let's say he believed like me, let's say he believed in job security, you are going to end up unconsciously wanting job security. Let's say he had the habit of taking loans and affording certain things, you are also likely to end up into loan traps. Let's say he had a habit of impulsive spending, you are also likely to get into that habit. Okay, and that is why the book is called Rich Dad, Poor Dad. Why not Mother? Because the ideas of money, ideas of success come from your father. Even if you have both पेरेंट्स वर्क, बोथ ऑफ माई पेरेंट्स वर वर्किंग, स्टिल हम अपने पापा को देखते हैं कि अच्छा वो सुबह रेडी होके ऑफिस के लिए तैयार होके जाते हैं सूटकेस उठा के, तो हमारे सबकॉन्शियस मैप में भी वही रहता है. मम्मी को हम घर ठीक करते हुए भी देखते हैं, हमारी चीजें हैंडल करते हुए भी देखते हैं, 10 और चीजें करते हुए देखते हैं, तो हमारी मम्मी से हमारा डिफरेंट एसोसिएशन बिल्ड होता है. दैट इज अ डिफरेंट वेबिनार ऑल टुगेदर. बट दिस इज योर यांग, इट कम्स फ्रॉम योर फादर. सो जितने लोगों का अपने पापा से नहीं बनती है, उतने लोगों के मनी से नहीं बनती है. अगर इनफ्लो हो रहा है तो आउटफ्लो भी उतना जोर से हो जाएगा. या गुड क्वेश्चन. सो एज फॉर मी, आई वॉज ऑल्सो फॉर अ वेरी सिग्निफिकेंट पार्ट ऑफ माई लाइफ, आई ग्रो अप विद अ सिंगल पेरेंट. इन दैट केस उस पेरेंट का मैस्कुलिन और फेमिनिन बिकम्स द इंस्पिरेशन फॉर योर मैस्कुलिन एंड फेमिनिन साइड. बट इनवेरिएबली द लैक ऑफ वन ऑफ द टू इज गोइंग टू अफेक्ट यू. लाइक फॉर मी, माई आइडिया ऑफ टेकिंग चार्ज एंड नर्चरिंग कम्स टू माई मदर, करेक्ट. बट एट द सेम टाइम, नॉट हैविंग दैट मैस्कुलिन एनर्जी, That dominant person for a very big part of my life affected my yang. And that's what I had to heal. तो जो सिंगल पेरेंट के साथ है उनको एडिशनल हीलिंग चाहिए होगी फॉर श्योर. उनका मनी विल बी अराउंड दैट सिंगल पेरेंट. जैसे उन्होंने टेक चार्ज करा वैसे ही ये टेक चार्ज करेंगे, जैसे उन्होंने नर्चर करा वैसे ही ये नर्चर करेंगे, ठीक है. बट जो मिसिंग है वो मिसिंग है, उसके लिए एडिशनल हीलिंग उन्हें लेनी ही होगी, ठीक है. दिस इज अबाउट मनी एज एन एनर्जी. नाउ कमिंग टू थॉट्स एंड इमोशंस, जिसके हम फाइनल में बात कर रहे हैं. जैसे हमने बात करी कि मनी एक्सेंचुएट्स, दिस इज द लास्ट बिट ऑफ आवर वेबिनार एंड वी जस्ट रैप अप, हार्डली 10 मोर मिनट्स, ओके. सो जैसे हमने बात करी कि मनी ओनली एक्सेंचुएट्स योर ओन पैटर्न्स ऑफ थिंकिंग एंड योर ओन सब कॉग्निटिव मैप ऑफ मनी,
राइट, व्हाट इज दिस सबकॉग्निटिव मैप, जैसे आशुतोष पूछ रहे थे. ये जो हमारा वेज ऑफ थिंकिंग है, ये जो हमारी बिलीव्स है कि अच्छा रिच किड्स यू नो एनवायरमेंट की चिंता नहीं करते या डम होते हैं, या फिर यू नो अमीर लोग डिग्निटी ऑफ लेबर नहीं करते, या फिर टैक्स चोरी करते हैं, या ऑनेस्ट नहीं होते हैं, ये बिलीव्स बनती कैसे हैं? और अगर बन गई तो कैसे वर्क करती है, और इन बिलीव्स पे वर्क करना क्यों जरूरी है? आज हमने मोटा मोटा हमने सिर्फ बिलीव्स की बात करी है, धारणाओं की बात करी है, मनी को हैंडल करने में बहुत सारी चीजें जो सबकॉन्शियसली हम करते हैं हमने उनकी बात करी है, पर हम इसकी बात क्यों कर रहे हैं? टेक्निकली अगर कोई भी सक्सेस या अबंडेंस वर्कशॉप में आप जाएं, दे टीच यू द इम्पोर्टेंस ऑफ ओके अंडरस्टैंडिंग एसेट्स वर्सेस लाइबिलिटीज, एक्सपेंसेस वर्सेस इनकम, ओके यू नो लर्निंग हाउ टू सॉर्ट ऑफ ग्रो द सेम पेनी इन थ्री वेज, यू नो सेविंग, इन्वेस्टिंग, अंडरस्टैंडिंग SIP, अंडरस्टैंडिंग बिटकॉइन, ब्ला ब्ला ब्ला. सो इट हैज अ लॉट ऑफ आई डोंट नो, इट हैज अ लॉट ऑफ लाइक रियल ग्रॉस टॉक अबाउट मनी, बट वी व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट मनी, जब हम श्री मंत्र में बात कर रहे हैं, हम इन एस्पेक्ट से थोड़ा हटके हम इमोशंस और थॉट्स और हैंडलिंग मनी की बात कर रहे हैं. जैसे कविता जी ने कहा कि अच्छा आई डोंट नो कि अच्छा इन्वेस्टमेंट मैं कैसे करूंगी, कैसे हैंडल करूंगी. मैं आपको मनी के बारे में इन्वेस्टमेंट या बिटकॉइन नहीं सिखा सकती, लेकिन मैं आपको एम्पावर कर सकती हूँ कि आप इन्वेस्टमेंट या बिटकॉइन तक पहुंच जाए, और अगर आप सीखना चाहती है तो आप उसे इजीली मैनिफेस्ट भी कर ले, सीख भी ले और अप्लाई भी कर ले. क्योंकि बहुत से लोग होंगे जो MBA करके बैठे होंगे, लेकिन अगर उनसे फाइनेंशियल एजुकेशन की बात की जाए तो नॉलेज बहुत कम होगी. रिच डैड पुअर डैड जिस बुक की मैं बात कर रही थी पहले, मतलब ये बुक मैं इसलिए बात कर रही हूँ बिकॉज आज के बहुत सारे कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं उस बुक में भी थे. और उसके अलावा देयर आर लॉट ऑफ अदर बुक्स दैट यू कैन रीड, लाइक वन बुक दैट आई रियली लव्ड इज एटॉमिक हैबिट्स. आज की बहुत सारी चीजें मैंने उसमें से भी बोली है. देन हम हिप्नोथेरेपी में बहुत सारे चक्रास ऑफ मनी, सेवन चक्रास ऑफ मनी, बिलीव्स अबाउट मनी, द थियरी ऑफ माइंड, द डोर्स ऑफ मनी, हम इन कॉन्सेप्ट्स की बात करें. तो आज के हमने जो कॉन्सेप्ट्स हैं मोस्टली इन चीजों से ड्रॉ करा है. सो रिच डैड पुअर डैड में हम ये भी देखते हैं कि क्या मैं एग्जाम्पल दे थी, मैं एकदम एकदम से ब्लैंक हो गई हूँ. बट व्हाट आई मेंट टू से वाज कि मनी के जितने भी हमारे बिलीफ सिस्टम्स होते हैं वो कहीं ना कहीं ये डिटरमिन करते हैं कि हम कैसे मनी को हैंडल करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, हाउ मेनी ऑफ यू हैव थॉट अबाउट बिकमिंग द प्रेजिडेंट ऑफ USA? कविता जी, हैव यू थॉट अबाउट बिकमिंग द प्रेजिडेंट ऑफ USA? नो, नेवर नेवर. सारिका नेवर जी, हैव यू थॉट अबाउट बिकमिंग द प्रेसिडेंट ऑफ USA? नो. सो विच मीन्स इट डजेंट एग्जिस्ट इन योर यूनिवर्स. ओके, अ लॉट ऑफ अस फॉर मोस्ट ऑफ आर लाइफ आर टॉट अच्छे से पढ़ाई करो. आई यूज टू बी द टॉपर किड इन माई स्कूल. सो अच्छे से पढ़ाई करो तो अच्छे ग्रेड्स मिलेंगे, अच्छा ग्रेड मिलेगा तो अच्छा कॉलेज मिलेगा, अच्छा कॉलेज मिलेगा तो अच्छा प्लेसमेंट मिलेगा, अच्छा प्लेसमेंट मिलेगा तो अच्छे पैसे मिलेंगे, अच्छी रेपुटेशन मिलेगी, और अगर कोई लोन वगैरह लेना तो वो भी मिल जाएगा, घर बार जल्दी बन जाएगा, शादी वादी अच्छे से हो जाएगी, फैमिली अच्छी से रहेगी. दिस वॉज द कंडीशन आई वॉज पुट इन, बट आई वॉज नॉट कंडीशन. सो आई वॉज ट्रेन्ड टू बी अ गुड एम्प्लॉय, बट आई वॉज नेवर ट्रेन्ड टू बी एन एम्प्लॉयर. Taking this to be a very, very simple example, I had gone out with my friends for a movie, okay? And I was standing, ऐसा था कि हम मूवी देख के बाहर आ गए थे, अब हमें कुछ खाना खाने जाना था, और हम क्योंकि रात हो गई थी, थोड़ा लेट शो था, तो हम बाहर खड़े थे हॉल के, एंड जहाँ पे हम खड़े थे वहां पे उन्हें शायद गेट लॉक करना था, दे वॉन्टेड अस टू गो ताकि वो पूरा एंटायर चीज क्लोज कर लें, बट वी वर जस्ट वेटिंग फॉर आर कैब. बट क्योंकि हम वो चाहते हैं कि हम चले जाएं, तो थोड़ा सा इट डिडंट गो डाउन वेल विथ अस, बट ओके नो प्रॉब्लम, हमने कुछ रिस्पॉन्स नहीं करा, वी जस्ट सॉर्ट ऑफ वेंट अहेड एंड वी वेटेड फॉर आर कैब. वी वेंट टू अ डिफरेंट लोकेशन टू वेट फॉर इट. देयर वर 5-6 ऑफ अस, एंड आई रिमेम्बर लाइक
आई एम अ हिप्नोथेरेपिस्ट, सो आई थॉट कि हाँ ये अगले बंदे का इनर चाइल्ड है, उसको एनजाइटी है अपनी ड्यूटी को लेके, तो कुछ होगा. दैट वॉज माई ओन वे ऑफ डीलिंग विद इट एंड आई डेंट थिंक मच अबाउट इट. एंड देर वॉज वन ऑफ माई फ्रेंड्स हु सेड कोई बात नहीं, ये बिल्डिंग ही हम खरीद लेंगे, फिर हमको यहाँ खड़े होने से कौन रोकेगा. एंड दैट वॉज द मोमेंट वेर इट स्ट्रक मी. आई ऑलवेज स्पोक, लाइक मैंने इससे पहले भी बहुत वेबिनार्स कराया है, क्लाइंट्स करे जिनका इशू मनी था, लेकिन मैंने कभी ये नहीं सोचा कि अच्छा ओके मैं एक मल्टी फ्लोर मल्टीप्लेक्स मॉल खरीद लू और ओन करूं, जहां पे मतलब H&M और एल्डो और डैनियल वेलिंगटन जैसे ब्रांड्स के शोरूम्स होंगे, मुझे वो रेंट दे रहे होंगे और बिगेस्ट ऑफ द आर्टिस्ट आके परफॉर्म करेंगे, मतलब वो लखनऊ का सबसे बड़ा मॉल है और मतलब उसको मैं ओन करूंगी, और मतलब मेरे हर दुनिया के हर शहर में मेरा मॉल, ऐसा मेरा कोई एम्बिशन था ही नहीं. तो ये जो बहुत फैंसी मतलब एक इमेज है, मैं अचीव ही नहीं कर सकती क्योंकि वो मेरी सीलिंग में ही नहीं है. जैसे कविता जी ने कहा ना, मेरा भी बिलीव था कि इतने पैसे का मैं करूंगी क्या, या इतना पैसा मतलब, दैट्स व्हेन आई रियलाइज्ड कि मेरा अर्निंग ब्लॉक कितना बड़ा था. सो अंडरस्टैंडिंग हाउ डज दिस ब्लॉक गेट मेड, सो अगर हम हिप्नोथेरेपी की बात करें, वी बिलीव दैट योर माइंड इज अ बॉल ऑफ एनर्जी अराउंड यू विद इट सेंटर इन द पिट ऑफ योर स्टमक. ओके, नाउ व्हाट डू यू थिंक योर माइंड डज क्विकली, व्हाट डू यू थिंक योर माइंड डज इन ब्रीफ, वी विल स्पीक अबाउट दिस. अर्शी व्हाट डू यू थिंक, दीप्ति जी व्हाट डू यू थिंक, अपूर्वा रूपाली व्हाट डू यू थिंक योर माइंड डज. It fools us. It Fools us. fools you. Okay. Okay. What other function do you think it performs besides fooling you? Wisdom and ideas. Okay. Wisdom and ideas. Anything else? Logic that sometimes, limits our beliefs, like a person like me talking about earning lot of money जो सर ने लास्ट ईयर करवाया था धनतेरस वाले दिन, एंड यू आस्क मी टू एड टू मोर जीरोस टू दैट, व्हेन वी रोट आर ओन चेक. सो वी रोट आर चेक्स एंड आई वाज थिंकिंग कि ओके आई एम अ गवर्नमेंट एम्प्लॉय, हाउ एम आई गोइंग टू अर्न दैट मच मनी. So that logic that came from my mind, not from my heart. I actually want to earn the money that you said to write on the check. I want, my heart says that, but my mind set that limitation on that, my logic. And my mind is still working like that only. But yes, some changes have been brought. So the answer is in the tone. How can I earn so much money? How can I earn so much money? There are two different tones. So your mind, essentially, if you say it thinks, it logics, it reasons, it gives you these judgments, right? But what if I told you that's only 10% of your mind, which is your conscious mind, which is involved into thinking, into logic, into reasoning, into analyzing, problem solving, whatnot. That's only 10% of your mind. The rest of the 90% of your mind actually stores all of your experiences from the time you were conceived till present day. Okay? So, and imagine, हम कई बार हम ये बोलते हैं ना खुद को कि ये बहुत एक अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस था, मैं ऐसे याद नहीं करना चाहती, या यार ये वाली मेमोरी बस मेरी लाइफ से इरेज कर दो, आई डोंट वांट टू थिंक अबाउट इट. इमेजिन फ्रॉम द टाइम यू वर कंसीव्ड टिल प्रेजेंट डे, अगर आपको सब कुछ याद हो तो, अगर आपको सब कुछ हर दिन के बारे में, हर मोमेंट के बारे में, लाइफ के हर साल के बारे में सब कुछ, एवरी सिंगल डिटेल याद हो, तो क्या आप फंक्शन कर पाएंगे? आप नहीं कर पाएंगे. वन मोर क्वेश्चन, क्या आपको याद है सच्ची में?
इतनी सारी चीजें नहीं आते, विच मीन्स देर इज समथिंग विच इज प्रिवेंटिंग द फ्लो ऑफ डेटा फ्रॉम योर कॉन्शियस टू द सबकॉन्शियस माइंड एंड योर सबकॉन्शियस टू द कॉन्शियस माइंड. The other 90% of your mind is the subconscious mind. Okay. Today, I'll share also a link to the detailed theory of the mind. So you also see that video of the theory of the mind. So you will know exactly what the mind is all about. And it will put a lot of things that I've told you today in context. Okay. So something which is stopping the flow of data from the conscious to the subconscious mind and subconscious to the conscious mind. आपने चाय की छन्नी देखी है, वो क्या करती है? चाय गिरती है उसमें से और चाय चली जाती है, चाय की पत्ती छन्नी में रुक जाती है. तो फिल्टर का काम होता है टेक व्हाट इज रिक्वायर्ड एंड लीव द रेस्ट. इन द सेम वे बिटवीन योर कॉन्शियस एंड सबकॉन्शियस माइंड देयर एग्जिस्ट्स अ फिल्टर विच फिल्टर्स द फ्लो ऑफ डेटा, करेक्ट? एंड इट इज इन दिस फिल्टर दैट ऑल ऑफ योर बिलीव्स एंड कंडीशनिंग and associations around money are there. Okay, if you can see the whiteboard, this is your mind. Don't mind my drawing. This is your mind. Let's say this is your conscious mind, which is roughly 10% of your mind. This is your subconscious mind, which is roughly 88 to 90% of your mind. And in between the conscious and the subconscious mind, is the filter. So whatever you are taking in this session, even the nod that you are giving me, right, is passing through this filter. Okay, well, I'll not go into the depth of this filter because the theory of mind itself is a very big concept which I will not be able to give justice to in the amount of time that I have. But what I meant to say was all of your beliefs, all of your conditioning, which is around money, is there in this filter. So, the more you become aware about your own conditioning with money, all the therapy is done for this critical filter. All the therapy is done to change this conditioning of the mind. Okay? So what happens is all of us are born without a critical filter. Okay, ये जो filter मैंने बताया आपको जो conscious subconscious mind के बीच में होता है, we are born without a critical filter and between the age of 0 and 8 this filter develops. Okay, how does this filter develop? It develops through your seer conditioning. It develops through your seer conditioning. So what is seer conditioning? Social, economic, educational, and religious conditioning. All right? So social conditioning मतलब बड़ों के पैर छूने चाहिए, नमस्ते करना चाहिए, बड़ों को पलट के जवाब नहीं देते. This is the conditioning. इकोनॉमिक कंडीशनिंग, जैसे हमने बात करी, पैसा पेड़ पे नहीं उगता, पैसे से घर टूटता है, पैसा जितनी चादर है उतने ही पैर पसारो, ज्यादा बड़े ख्वाब मत देखो. एजुकेशनल, एवरीथिंग यू लर्न इन स्कूल. एंड रिलीजियस कंडीशनिंग, भगवान को पीठ दिखा के नहीं बैठते, दिन में 5 बार नमाज पढ़नी चाहिए. दिस इज ऑल रिलीजियस कंडीशनिंग. ठीक है, सो योर क्रिटिकल फिल्टर इज डेवलप्ड बिटवीन द एज ऑफ 0 and 8 थ्रू ऑल ऑफ दीज थिंग्स. By the time you are 8 years old, the filter is completely concrete and solidified and is functional based on all of this conditioning. Now, we don't need to focus on the other three. We need to focus on this, which is the economic conditioning. Okay? So, when you are trying to work in therapy, you are trying to work on your economic conditioning. All therapy is being done on this filter. Agar main aapse bolu, let's say aapke liye paisa bilkul bhi important nahi hai. पर मैं आपसे बोलूं कि नहीं, पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है, पैसे से ही संसार चलता है, पैसे से ही जीवन चलता है, तो आप क्या करोगे? आपका फिल्टर, आपकी कंडीशनिंग अलाउ नहीं करेगी मेरे इस डेटा को एक्सेप्ट करने के लिए.
तो मैं जितना मर्जी आपको कॉग्निटिवली समझा लूं कि नहीं मनी इंपॉर्टेंट है, ये है वो है, आप उस चीज को समझ नहीं पाओगे, वो आपके आपको बेनिफिट नहीं करेगा। लेकिन अगर आप एट द सेम टाइम, मैं आपके वो इकोनॉमिक कंडीशन को चेंज कर देती हूँ, जो ये आपसे कहती है कि नहीं पैसा इज द रूट ऑफ ऑल ईविल या मनी इज नॉट द ओनली इंपॉर्टेंट थिंग, अगर मैं उस कंडीशन को चेंज कर देती हूँ, तो अब जब मैं आपको मनी की इंपॉर्टेंस बताऊंगी तो आपका फिल्टर उस डेटा को एक्सेप्ट कर लेगा, और जो मैं आपको कॉग्निटिवली बोल रही हूँ वो आपके सिस्टम का पार्ट बन जाएगा, एंड दैट कैन ओनली बी अचीव्ड थ्रू थेरेपी। बाय द सिंपल लॉजिक, लेट्स से आई हैव एंजाइटी टुडे और लेट्स से आई हैव लॉट ऑफ लोन्स टुडे, आई वाज नॉट बोर्न विद दिस प्रॉब्लम, एंड लेट्स से आई एम 22 इयर्स ओल्ड, व्हिच मींस बिटवीन द एज ऑफ 0 एंड 22 ऐसा जरूर कुछ हुआ होगा जहां से ये प्रॉब्लम शुरू हुई है। थेरेपी इज लाइक हिप्नोथेरेपी, लीड यू टू दैट मोमेंट जहां से ये प्रॉब्लम शुरू हुई है, जहां से ये कंडीशन क्रिएट हुई है, और आप वहीं के वहीं उसे रिवर्स कर सकते हैं। सो लेट्स से मैंने एक जगह देखा जहाँ पे मेरे पापा ने 20 का नोट फाड़ा और ये कहा कि नहीं मनी इज नॉट सो इम्पोर्टेंट, मैं आज जाके उस इंसिडेंट से वो कंडीशन रिलीज कर सकती हूँ, ताकि अब जब मैं अपना जीवन आगे लीड करना शुरू करूँ तो आई कैन लीड माई लाइफ विदाउट दिस कंडीशन दैट मनी इज नॉट इम्पोर्टेंट। मनी इज एज इम्पोर्टेंट एज एनी अदर रिसोर्स एंड आई एम विलिंग टू गिव ऑल द अटेंशन रिक्वायर्ड फॉर इट। ओके, दैट्स अबाउट द थॉट्स एंड इमोशंस एंड योर इकोनॉमिक कंडीशनिंग प्लेइंग अ वेरी बिग रोल इन हैंडलिंग मनी, एंड हेंस द श्री मंत्रा। सो देर इज नो वन फॉर्मूला ऑफ द श्री, बट द आइडिया इज टू अनलर्न वॉट एवर इज नॉट वर्किंग और वॉट एवर इज वर्किंग टू कीप यू अवे फ्रॉम अबंडेंस, एंड क्रिएट द बिलीव्स एंड क्रिएट रिसोर्सेस, इमोशनल रिसोर्सेस for you to attract the kind of abundance that you want. Okay, that's about the four layers of money: thoughts, emotions, energy, and physical body. All right, with that, I would like to end my session. That's it from my side for today. Okay, now you can shoot your questions, and for those of you who don't have any questions or anything, you are free to log off also. Okay, yes, Kavita ji, please ask. Yes, ma'am. I have a question. Just say we have been all the times talking about the therapies. So, what are these therapies like? Are these included or these are for some extra therapies? Like these sessions हमको मिलने हैं? That is included. I am only talking about like therapy in general. I didn't mean the three sessions of Shri Mantra in particular. Yeah, that is what I meant last जैसे time. जैसे मेरा कहने का मतलब ये था कि अच्छा, अगर आपको बुखार है तो पैरासिटामोल से ठीक हो जाएगा, पर आपको पैरासिटामोल खानी पड़ेगी। इन द सेम वे, अगर आपका कोई फॉल्टी बिलीफ है जो आपको मनी अर्न करने से रोक रहा है, तो आपको उस बिलीफ को हील करना पड़ेगा थ्रू थेरेपी। अब वो थेरेपी चाहे आपकी श्री मंत्र से हो रही है, चाहे आपकी श्री मंत्र के बाहर किसी चीज से हो रही है, वो एक अलग स्टोरी है। इवन लास्ट टाइम ऑल्सो द टीचर दैट केम शी ऑल्सो टोल्ड की थेरेपीज लेनी पड़ेगी, हील हाँ, होना पड़ेगा. तो दैट इज वॉट आई वॉज आस्किंग कि दीज आर दीज सेशन और बिसाइड्स दीज सेशन वी आर टॉकिंग अबाउट. वी हैव क्रिएटेड द स्कोप ऑफ दीज सेशंस सो दैट जो भी चीजें आपको इनसाइट हो रही हैं आज, उन चीजों को आप थेरेपी में एड्रेस कर लो। तो हमने आपको वो ऑलरेडी अपॉर्चुनिटी दी हुई है कि अच्छा आपके पास तीन सेशन है, कि अच्छा एटलीस्ट आप मिनिमम तीन चीजों पे तो वर्क कर ही लेंगे, इफ राइट नॉट मोर। राइट मैम. ठीक है, दैट्स द थिंग। यस, एनीथिंग एल्स? नो मैम. नो, ओके। यस आशुतोष, एंड देन आई एम गोइंग टू गो टू उमा बिकॉज हर हैंड वाज आल्सो रेज्ड पहले। यस आशुतोष, बताएं। आपने बोला था कि फियर है, तो आपने एक स्टोरी पे बताई थी कंसिस्टेंसी वाला, कि इनकम कंसिस्टेंसी नहीं है. तो मुझे मेरा इंट्यूशन है पहले से कि मैं ये पार्ट डिवाइड करूंगा, ये पार्ट क्या कि करेंगे? मैं इनकम का दो पार्ट में डिवाइड करूंगा. सो आपने बोला था वो मेरा पहले से इंट्यूशन है, पर एक्शन नहीं ले पा रहा था क्योंकि मुझे लगता है कि सो इन्वेस्टमेंट है मेरा, उसकी एनर्जी वेस्ट ना हो जाए. ओके, मतलब कि
इन्वेस्ट तो कर लिया पर उसका कोई रिजल्ट आया ही नहीं. सो यू विल हैव टू सी कि आपने कहाँ देखा है कि बहुत ऊर्जा लगाई, बहुत इन्वेस्टमेंट करा पर फिर भी कोई रिजल्ट नहीं आया. क्योंकि अगर ऐसा हुआ नहीं होता तो आपके माइंड को पता ही नहीं होता कि ऐसा भी हो सकता है कि मैं एफर्ट लगाऊं और रिजल्ट ना आए. तो आपने किसको देखा है? और जब आपको इसका जवाब मिल जाए तो आप उस पर्सन से एनर्जी एक्सचेंज कर सकते हैं. क्योंकि आप थेरेपी से ओरिएंटेड है तो मैं आपको स्पेसिफिकली वैसे बता सकती हूँ. ठीक और आपने बोला कि एनर्जी मतलब मनी फेमिनाई है. हाँ, लक्ष्मी, गॉड लक्ष्मी. है? हाँ, गॉड इज लक्ष्मी. यस. बट कभी कभी मैंने सुना है कि कुबेर से भी वो करते हैं, लॉर्ड कुबेर. नहीं, कुबेर से भी कुबेर होते हैं, लेकिन कुबेर क्या हुए, कुबेर इज अ वेरी स्टेबल या वेरी ब्यूटिफुल रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ स्टेबल यांग. वो हैंडल्ड मनी रियली वेल. ही इज नॉट मनी, ही इज अ हैंडलर ऑफ मनी. ओके. ठीक है. और आपने एक क्वेश्चन पूछा था कि मतलब प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए वाला, वैसा नहीं आया बट मेरे दिमाग में एक कभी कभी आता है कि हाँ, मुझे किंग मेकर बनना. राइट. सो अगर आपके यूनिवर्स में ये है, अगर आप सोच सकते हो कि मैं प्राइवेट जेट में बैठ के लंदन जाके हेयर कट करा के लौट के आके मुंबई में मैं 4 सीजन्स में लंच करके फिर फ्लाइट लेके लखनऊ आ जाऊं अपने प्राइवेट जेट में, अगर आप ये सोच सकते हो तो बात बनी है ना. कहीं तो आपके यूनिवर्स में वो एग्जिस्ट करता है, तो आप मैनिफेस्ट करने का चांस रखते हो इन वन ऑफ द मेनी पैरेलल रियलिटीज. एक पैरेलल रियलिटी में ये एग्जिस्ट करता है, मतलब आप अपने पर वर्क करके इस चीज को रियलिटी में ला सकते हैं. लेकिन अगर आप सोच भी नहीं सकते, आपको सोचने में लगता है कि अरे यार, मतलब अब प्राइवेट जेट लेके मैं दूसरे शहर में क्यों कॉफी पीने जाऊं, मेरे घर के बगल में इतनी अच्छी कॉफी की दुकान है, मैं नहीं जा रही. श्योर श्योर इनफ फिर आपको नहीं मिलेगा प्राइवेट जेट. अगर आपके मन में ये आता है कि मैं क्या करूंगी इतने सारे पैसे का, तो नहीं आएंगे इतने सारे पैसे, क्योंकि आपको जरूरत ही नहीं है. जहां डिमांड होती है वहीं सप्लाई होती है. ओके, समझ समझ गए. ठीक है प्रियम, आई बट ट्राइंग टू से सुन समथिंग. रहा. हाँ. बट कई बार ऐसा होता है ना, आपने कुछ सोचा नहीं होता, मतलब कहीं कहीं दूर दूर तक भी नहीं सोचा होता, और वैसा एक पॉजिटिव सेंस में हो जाता है. फिर वो तो आपके यूनिवर्स में नहीं था, फिर भी हो गया. नहीं, ऐसा नहीं है कि वो अपने आप हो जाता है. अ पार्ट ऑफ यू हैज वर्क्ड टुवर्ड्स इट एंड ग्रेजुएटेड टुवर्ड्स इट. लाइक कई बार होता है ना कि आपने सोचा ही नहीं था, इतना इतने लेवल का नहीं सोचा था, फिर भी हो गया. करेक्ट. लेकिन इन दैट यू हैव टू रियलाइज दैट इट्स नॉट जस्ट द प्रेजेंट कॉन्शियसनेस व्हिच इज एट वर्क देयर. ठीक है. ओके, एंड ठीक है. कभी भी कोई पर्सन इस चीज को लेके थेरेपी लेने नहीं आएगा कि मैंने सोचा नहीं था लेकिन मेरे को इतना कुछ मिल गया. नहीं, नॉट अबाउट थेरेपी, इट्स हाँ जस्ट अबाउट कि आपने बोला ना कि वो आपके यूनिवर्स में नहीं है तो शोर शोर नहीं मिलेगा. तो मतलब कई बार होता है ना हमारे साथ कि हमने तो ये सोचा ही नहीं था, फिर भी हमारे साथ हो गया, मतलब पॉजिटिव सेंस में अगर हम ले तो. नहीं, बिल्कुल बिल्कुल. सी, आपके पर्सनल एक्सपीरियंसेस भी ऐसे रहे हैं प्रियम, जहां पे आपने सोचा नहीं था बट हुआ. बट इन दैट केस, इन माय एक्सपीरियंस, आई हैव फाउंड कि नहीं, भले ही बंदे ने सोचा ना हो लेकिन पर्सन के मनी बिलीव्स इन सम वे बहुत सॉर्टेड है. जैसे मान लो आपने कभी नहीं सोचा था कि आप एक बहुत बड़े घर के मालिक बनोगे, राइट? लेकिन आप मनी के साथ बहुत कंफर्टेबल हो, मनी को ट्रैक और हैंडल करने में बहुत अच्छे हो. एंड ऑल ऑफ अ सडन एक दिन आपने एक बूढ़े पर्सन की हेल्प कर दी, उन्होंने इनहेरिटेंस में आपके नाम अपना घर कर दिया. क्योंकि आप मनी ट्रैक और हैंडल करने में बहुत अच्छे थे, तो यूनिवर्स ने उसको रिवॉर्ड करके आपको बिगर चीज दी है. वो नहीं होता तो आप नहीं कर ठीक पाते. है ठीक है मैम. ठीक है, आई गॉट इट मैम. मैम. ठीक है, ठीक. कौन पूछना चाह रहे? कविता जी. कविता जी, जिस मैम बात मैम मैम
जस्ट 1 मिनट, मैं एक बार आशुतोष, यस यू फिनिश, देन आई विल गो टू सीमा जी, देन आई विल गो टू उमा एंड देन आई विल कम बैक टू द अदर्स. यस आशुतोष, टेल मी. उससे मुझसे याद आया कि कभी कभी सटन प्लान्स मतलब वो अच्छे होते हैं, बिना मतलब सो प्लान किए होते हैं वो अच्छे नहीं होते, और सटनली सो प्लान किए होते प्लान होते हैं वो अच्छे होते हैं. See, ये भी बिलीफ हो गई, इट्स अ बिलीफ आशुतोष. ओके, एट द एंड ऑफ इट इट्स अ बिलीफ. ऑल राइट, यस मम, टेल मी. Actually, it's not a question. Throughout this, I've been thinking of one person. पता नहीं बार बार thought आ रहा है, पहले कभी नहीं आया ऐसा. One person in this world who operates from abundance, you know, and that is Bill Gates. He could easily have been the richest man in the world. He was once, but he gives so much money in charity. That he is now the fourth. And 2022 में उन्होंने ये decide कर लिया कि 4 साल में मेरा ये जो है charity 50% of his earnings he is giving in charity. और अभी ये है कि 4 साल में it will be like 13 billion per year that he will be able to give in charity, and eventually he is going to give his entire money or leave his entire money, whatever earnings, savings, whatever, to charity. And he does that across the world. Matlab koi specific ye nahi hai ki is region mein ya aisa hai. So main like money ki baat ho rahi hai and abundance ki baat ho rahi hai, to mere dimag mein like it was constantly that Bill Gates thing was there in my mind, just that, nothing more. Yes, for sure. जैसे सारिका जी ने भी कहा था कि फॉर डूइंग इट फॉर द लार्जर गुड. सो या, यस यस कविता जी, टेल मी, यू आर आस्किंग अ क्वेश्चन राइट? नहीं, आई वाज नॉट आस्किंग अ क्वेश्चन, आई वांटेड टू शेयर समथिंग इफ यू अलाउ मी. यस प्लीज, इफ देयर इज अ क्वेश्चन आई कैन शेयर लेटर ऑन. या या, प्लीज प्लीज आस्क, प्लीज शेयर. आई वाज अ हाउसवाइफ, कंप्लीट हाउसवाइफ. And I had no idea, and I had no confidence कि मैं पैसे कमा सकती हूँ. ठीक है, तो मुझे कभी भी ऐसा नहीं लगता था. But I remember one thing कि जब हम बहुत छोटे थे, मेरे फादर ने क्विट करी थी सिगरेट स्मोकिंग. He used to smoke cigarette 10 packets a day, 10 packets a day, packets means एक पैकेट में 10 आती है. तो उन्होंने जब क्विट करी तो 500 रुपये हर हफ्ते बचते थे, way back in 1995. ठीक है, 500 रुपये पर पैकेट हफ्ते के बचते थे. तो व्हाट ही यूज्ड टू डू, 500 रुपये, हम 4 बहनें थी तो एक वीक मुझे मिलेगा, एक वीक मेरी सिस्टर को मिलेगा. तो और वो अटर लग्जरी थी, तो हम बहुत इजीली उसमें से सेव भी करते थे और बहुत इजीली उसमें से बचाते भी थे. मुझे नहीं पता था मैं कैसे कमाऊंगी, कहाँ से कमाऊंगी. मेरा माइंड में ये आइडिया था कि जब मेरे बच्चे बड़े होंगे, जब 12th में आएंगे, मेरा बेटा जब बाहर पढ़ने जाएगा, तब तक मैं कमाने लग जाऊंगी. और कैसे कमाऊंगी, क्या कमाऊंगी, नो आइडिया. बट एग्जैक्टली इट हैपेंड कि मेरा बेटा आया 11th में और मैंने अर्निंग शुरू कर दी. तो दिस इज व्हाट मुझे लगता है, आई एम रिलेटिंग विथ यू, कि वो जो अबंडेंस हमारे फादर ने हमको दी, वो कहीं ना कहीं इजिली आएगा. कैसे आएगा पता नहीं. मैंने एक बार गोल रखा था कहीं, आई वॉज हर्ट विथ समवंस लाइक थिंग्स, तो मैंने तब गोल बनाया था. पहले मुझे लगता था मुझे पैसे का क्या करना है, लेकिन फिर एक दिन सेल्फ एस्टीम पे आ गया मेरा कि नहीं, मैं 40,000 रुपये महीने कमाऊंगी. मैंने लिख के रखा कि आई लर्न 40,000 पर मंथ. बहुत मुश्किल था, और 40,000 बड़ी भी अमाउंट थी 5-6 साल पहले. बट देन जब मुझे लगने लगा कि नहीं, अब तो मुझे कमाना है, तो मैंने 5 साल के अंदर कमाना शुरू कर दिया, और उससे डबल ट्रिपल ही पर मंथ कमाया होगा. वो भी कब, जब मैंने उनको पेपर फाड़ दिया 5 साल बाद की भाई अब मुझसे कुछ नहीं हुआ, 40,000 तो मैं कमा नहीं सकती हूँ. मैंने पेपर फाड़ा एंड आफ्टर दैट इट स्टार्टेड मैनिफेस्टिंग. दिस इज मतलब जैसे जस्ट मतलब जब आपसे बात कर रही हूँ तो ये सारी थॉट्स मेरे माइंड में आ रहे हैं, और ये सारी चीजें हुई तो आई थॉट आई शुड शेयर. नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल, समवेयर द बिलीफ वॉज देयर दैट मनी कैन फ्लो टू मी, दैट दैट
sort of has held you through. And definitely, let may money expand and grow even more. So that अगर कोई बचा कुछ भी limitation है या idea of success है कि अच्छा you know ऐसे कैसे हो सकता है कि all of a sudden one day 1 करोड़ की lottery लग जाए, अगर कोई भी limitation है उसको हम heal कर लें कि वाकई में ऐसा हो कि हाँ घंटी बजे और you know दरवाजा खोले और बाहर कोई 2 बैग लेके 1 करोड़ रुपए हमारे हाथ में पकड़ा दे हमें, why not, right? Yes, before I come Nice to you, thought. yeah, बिल्कुल. I'll go to Uma first. Yes, tell me Uma, what was your question? Your hand was also up for a very long time. My question is not organized that much. Feel free. Yes. So it's like, as we were discussing, I'm sorry, I was not able to hear you properly throughout the session, but as much as I can understand, it's like, either it's fear or it's desires, right? So I personally feel The that for two me, most common things which are coming from the inner child perspective, but should you become the adult, then you will not operate on fear or desire, then you will operate on the third aspect, which is creating more resources and treating money as a resource and generating, using it to create more resources for yourself. So is it like you're becoming an employer kind of thing? Not very literally that you're becoming an employer. You can be an employer or you can be an employee. That's a different story. But it's like हम समझते हैं, जैसे हम ट्रांजेक्शन एनालिसिस में बात करते हैं कि हमारी पर्सनालिटी के 3 एस्पेक्ट्स होते हैं. एक अडल्ट एस्पेक्ट होता है, एक पेरेंट एस्पेक्ट होता है, एक चाइल्ड एस्पेक्ट होता है. घर में एक बच्चे को बहुत प्यार दिया जाता है, बहुत पैम्पर किया जाता है, उसकी सारी ख्वाहिशें पूरी की जाती है, लेकिन घर के इंपॉर्टेंट डिसीजन में बच्चों को नहीं इन्वॉल्व किया जाता है, ना ही कोई उन्हें सीरियसली लेता है, घर की जिम्मेदारियों से उन्हें इंटरेस्ट नहीं किया जाता है क्योंकि उनकी खेलने की उम्र है, करेक्ट? सो अगर आप चाइल्ड स्टेट से ऑपरेट कर रहे हैं कि मेरे को ये भी चाहिए, मेरे को वो भी चाहिए, मेरे को ये भी करना है, मेरे को वो भी करना है, पेरेंट्स आपकी सारी नीड्स पूरी कर लेंगे, लेकिन फिर यू कांट एक्सपेक्ट कि अच्छा मतलब यू नो फाइनेंशियल डिसीजन आप ले, क्योंकि फाइनेंशियली आप अडल्ट नहीं है, आप चाइल्ड है, ठीक है? फिर घर में ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं, या पेरेंट ईगो स्टेट की बात करें तो वो होते हैं. अब उनका क्या है, वो ओल्ड हो चुके हैं, वो ओल्ड कॉन्शियसनेस है, उनकी हेल्थ वगैरह सब डिक्लाइन हो गई है, तो वो जाके अर्न नहीं कर सकते, वो सिर्फ अपना विजडम दे सकते हैं. एट टाइम्स उनके आइडियाज करेंट सिनेरियो में अप्लाई भी नहीं करते हैं, सो दे आर ऑल्सो समवॉट not adding to the financial anything of the family. Best they can do is just see the children, whatever, take care of social something. So they are also not involved in the duties and responsibilities of the house. Who's taking care of the duties and responsibilities? Papa and mama, adults of the house. They are earning, taking the decisions. So in any situation in your life, if you are operating from a child और अ पेरेंट ईगो स्टेट, मैंने ग्रैंड पेरेंट्स वाला कॉन्टेक्स्ट में कह रही हूँ, पेरेंट और चाइल्ड ईगो स्टेट से अगर आप ऑपरेट कर रहे हैं तो आप रिसोर्सेस से ऑपरेट नहीं कर रहे हैं. पेरेंट ईगो स्टेट विल गो इन टू फियर, चाइल्ड ईगो स्टेट विल गो इन टू डिजायर, बट इन दोनों सिनेरियोज में आपके ऊपर आपके पास रिसोर्सेज नहीं आएंगी क्योंकि आप रिसोर्सफुल नहीं है, इस समय आप लाइबिलिटी है. जब आप अडल्ट बन जाते हैं तो आप यू आर द पर्सन इन चार्ज, यू आर अवेयर, यू आर अकाउंटेबल, यू आर ऑटोक्रेटिक, आपके पास रिसोर्सेज आएंगी कि आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करें. थेरेपी होती है ताकि आप इन बच्चे या पेरेंट ईगो स्टेट से अडल्ट ईगो स्टेट में आ जाए, आप सही गलत में ना फंसे, आप वो करें जिसकी दरकार है, ठीक है? सो रदर देन ऑपरेटिंग ऑन अ फियर और रदर देन ऑपरेटिंग ऑन अ डिजायर, यू ऑपरेट ऑन वॉट इज रिक्वायर्ड. सो लेट्स से मुझे घर बनाना है तो मैं अपने सारे पैसे घर खरीदने में ना लगा दूं, रदर मैं एक सिस्टम क्रिएट करूं जो ना सिर्फ घर का टेक केयर करे, वो घर के फर्नीचर और घर के सारे एक्सपेंसेस की भी टेक केयर करने के लिए सक्षम हो, और फिर मैं घर लूं, क्योंकि घर अंत नहीं है ना, घर के बाद भी तो आपको जीवन जीना है.
एक सिस्टम है जो ऑटो मोड में चलता रहेगा, जिससे घर बन जाएगा और सब कुछ होता रहेगा, और उसके अलावा मैं अपना अर्न करती रहूंगी। Okay. ठीक है, दैट्स व्हाट आई मेंट। So you operate on what is required, right? यू ऑपरेट ऑन वॉट इज रिक्वायर्ड। आस्क योर सेल्फ, एम आई डूइंग वॉट इज राइट और एम आई डूइंग वॉट इज रिक्वायर्ड। That is the question, right? Even if I don't want to go to my job, but it's required to meet my finances. हाँ, इट्स रिक्वायर्ड टू मीट माई फाइनेंस, ट्रू, बट Yeah. इट्स लाइक इन डूइंग योर एक्सपेंसिस आस्क योर सेल्फ, एम आई डूइंग वॉट इज रिक्वायर्ड और एम आई डूइंग वॉट इज राइट। लेट्स से मेरे पास अभी ऑलरेडी एक परफ्यूम है, क्या मुझे सेकेंड परफ्यूम की दरकार है, या फिर मुझे हेयर ड्रायर की ज्यादा नीड है, तो हेयर ड्रायर ले लेते हैं पहले। सो आई एम नॉट आउट ऑफ अ डिजायर। लेट्स से मेरे पास दो ब्लेजर है, क्या मुझे अभी तीसरे की जरूरत है तो ले लीजिए, शायद जीन्स की जरूरत नहीं है। एक सेकेंड कविता जी, एक सेकेंड कविता जी, एक सेकेंड, आई जस्ट फिनिश उमा, देन आई कम टू यू। Yes, Uma, anything else? I'll try to fix it in my life. I mean, I'll just try to, you know, sleep on it. Okay, what you can do is leave me a message on WhatsApp. Yeah, okay. Session हमने बहुत सारा, you know, ऐसे expand हो गया, 2 घंटे का हो गया almost session. So I'm trying to be as crisp as possible right now. ठीक है, कविता जी बताएं। मैम नहीं बता नहीं रही, आई वॉज आस्किंग कि जैसे आपने बोला क्या चीज की जरूरत है, हम पहले वो देखे, फिर तो वो नीड बेस्ड हो गया कि भाई अभी हेयर ड्रायर की जरूरत है या जीन्स की जरूरत है। अगर हम वो सोच की चीजें ले रहे हैं तो फिर वो तो नीड बेस्ड हो गया। हाँ, पर उसमें कोई बुराई नहीं है। नहीं तो फिर वो वही होगा ना कि जितनी जरूरत होगी उतनी ही, वो थॉट प्रोसेस भी तो आ गया, लिमिटेशन भी तो आ गई। नहीं, लिमिटेशन है इसलिए ये थॉट आ गई। जो वो क्वेश्चन पूछ रही है वो तो ऑलरेडी अभी लिमिटेड फाइनेंसेस से ऑपरेट कर रही है, ओके तो मैं उसको बोल रही हूँ। लाइक उसके केस में सीन है कि अच्छा इम्पल्सिव स्पेंडिंग ना हो। हाउ डू आई नो कि मैं फियर से ऑपरेट कर रही हूँ, डिजायर से ऑपरेट कर रही हूँ, या किससे ऑपरेट कर रही हूँ? उसके केस में लाइक द पर्सन हुज आस्किंग, उनके केस में डिफरेंट स्टोरी है। जब मुझे पता है कि पैसे कम है, पैसे कम मतलब लाइक जितने मेरी नीड है उससे मैं कम पैसे अर्न कर रही हूँ, विच मीन्स तो ऑफकोर्स रूट चक्र में तो आप हो ही, आपको हीलिंग तो करनी ही है, लेकिन उस जगह में भी हाउ टू हील दैट इज बाय बिकमिंग अडल्ट इन दैट एरिया। ठीक है, नीड बेस्ड होना गलत नहीं है, लेकिन द फैक्ट कि आप नीड पे इस समय ऑपरेट कर रहे हो इज अ साइन फॉर हीलिंग। ओके, यस, final question from my mom and then we wrap. Yes mom, tell me. I just wanted to know that jo aapne bola ki like hamara jo handling of money you know comes from our parents, to ye isn't it basically our own perception? Because you know I have a brother who has a totally different way of handling money. You know, and he really has always seen from childhood that he operates from abundance, and I did not. So you know, we had the same parents, but somewhere that perception, our perception was different. Yeah, definitely. How our parents handle the money, is it? Definitely, yes. Your perception of how your parents handle the money, yes. ठीक है, हमेशा अर्शी हर चीज की नीड नहीं रहेगी। इफ यू लुक एट अंबानी, उन्हें किस चीज की नीड नहीं है, उन्हें किस चीज के डिजायर भी नहीं है। अब वो कलेक्टिव गुड में जा रहे हैं, एस्पिरेशंस में जा रहे हैं कि अच्छा कंट्री को वर्ल्ड मैप पे डालना है, G20 कराना है, NMACCC कराना है, दिस इज अ कलेक्टिव गुड वाला चीज। तो ऐसा नहीं है हम हमेशा नीड्स में नहीं रहेंगे। No, in terms of need, I didn't mean materialistic or something. Maybe the term used is not appropriate for the thing. It's just that ki matlab jaise ab mere paas paise hain ya sab kuch hai, definitely I would want to have, maybe here want is something, not need. That yeah, you need a relationship or you want someone, like something or the other is there in your life which will be there
Yes, you would want to like You would want to grow from where you are. Needs to be there. Yeah. From wherever you are, you will always find that one area where you can grow from. If you can't spot that, which means you are NASA launch. You should have transcended. So that will always be there. Right? ठीक है. Any other questions before we wrap up? All right. Thank you so much, everybody, for logging in. I hope you were able to learn something of value from this session. And anything that you would like to share before we go off, anything which really resonated with you, any feedback for me, anything that you would like to share. I think I really resonated with what you said. Sorry. Okay. I mean, the very phrase that do what is required. I even spoke to sir, so he was like, right now you are in the karma and dharma of a student, right? Right. So you just do like what is required as a student and you meet your bare minimum and yeah. you do your best. But right. I think today when you just spoke the phrase that do what is required, I was like, yeah, I'm actually doing it and I feel good about it now. Yeah, So, exactly. yeah, thank you. So what you can do, Kavita ji, I think our team tried to reach out to you for a session already. So mostly we are scheduling the sessions within this week only. So your first sessions shall be complete within the week. Text on the office number. Okay. Yes, thank you, thank you, thank you for the acknowledgement. Thank you, ma'am. Thank you, Deepti ji, thank you for logging in. Yes, thank you, Manas, thank you, Arshi, thank you, Sarika ji, thanks, Shweta, thanks, Radhika, thanks, Priyam, thank you, Ashutosh, Arvind ji, Apurva, thanks, mom. See you all. Thank Good you so much for this interactive session. Thank you so much. Thank you, Sarika ji, thank you. Thank you so much, Vasundhara, because there were a lot many things which I think I could reflect upon myself, because I think the journey has been quite similar, and going from fear to desires, then desires to fear, and then overcoming everything. Jaise for example, agar main last year ki baat karun, aur I'm just quoting like, yeah. I hope you are not rushing into something. I was in a very well settled job in India, like aram se 60-70,000 bahut acha chal raha tha, PF and everything, all everything was settled. But yeah, somehow in the back of my mind was always like that, jab maine wahan se padhai ki hai, like yeah. My education has been from Abu Dhabi, right? So right. I want the same for my child as well. Yeah, at the back of my mind it always used to be there, and Alhamdulillah, like because I started earning and working from a very, very young age, and I was the first girl to step out of my old family setup as well, the background that I come from. So I overcame a lot of barriers as well. So here I had to take a very, very hard step of like moving from country to another country alone, all alone. I was in a very terrible state at my relationship during that time, which I definitely overcame during this year. So like last year, if I reflect on my 2022, like I came here, then lot many things happened. And in one year, within a span of 10 months, kyunki main ek achhe post se, like with the teacher, I was in the leadership role as well. Coming back to teacher role. So thoda sa wo ek dil mein phir ab ye aane laga, theek hai ab yahan aa gaye, to ab mujhe phir se wo leadership role mein aana hai. So definitely, kyunki wo cheez rehti thi, and I used to kept, I was very positive about it, ki nahi mil to jana hai. कर लूंगी, ये तो मुझे पता है कि कर लूंगी, बिकॉज आई एम वेरी श्योर अबाउट समथिंग दैट ओके इफ आई एम गुड एट इट नो बडी कैन स्टॉप मी, आई एम अनस्टॉपेबल, दैट इज देयर इन द बैक ऑफ माई माइंड ऑलवेज. तो उस चीज पे भी फिर काम किया अल्हम्दुलिल्लाह. 10 months में आई ओवरकेम दैट जॉब, डबल द सैलरी व्हाट आई वाज अर्निंग लास्ट ईयर. Within a 1 month, I applied for a leadership role. I am in the leadership role, working in a school now where there are only Emirati children and everything. So, amazing. Like, I'm just sharing, if like jo yahan pe sun rahe hain, there are a lot many barriers that we have in terms of money also. Maybe when you said ki ye aapke papa se aata hai, to mere papa se like mujhe shayad ye mila ki unhone mujhe hamesha ye feed in kiya ki haan paisa aayega, rahega bhi.
लेकिन वो तब, लेकिन मेरा शायद बिलीव ये रहा जब मैं देती रहूंगी किसी को लाइक फॉर चैरिटी और समथिंग, तो चाहे थोड़ा भी हो या जैसे भी हो, जैसे हमारे मुस्लिम्स में ये रहता है सदका दिया जाता है, तो वेन एवर बट आई व्हेन आई गेट इनटू समथिंग न्यू आई ट्राई टू गिव टू समवन, या फिर मंथली जैसे किसी का एक्सपेंस बांध लिया जो जरूरतमंद है जो मुझे लगता है, या फिर जैसे हम लोग रमजान में जकात के बतौर दे देते हैं, सो आई फील कि इस तरह से वो इतना नरिशमेंट आता रहता है. सो वो एक बिलीफ मेरे साथ चलता रहा है एंड इट हैज ऑलवेज बीन फ्लो. सो वो फियर मेरा जैसे तैसे खत्म होता रहा, आई कुड ओवरकम. सो आई फील या बस अब ये है कि आई थिंक श्री मंत्र भी मैंने इसलिए ज्वाइन किया कि हाँ पैसों की तरफ से वो बिलीव नहीं है, लेकिन वो एक एनर्जी का थोड़ा सा वो रहता है ना कि आई नीड टू लव माई सेल्फ एज वेल, दैट सेल्फ लव नीड्स टू कम इन सो दैट आई डोंट नीड एनीबडी एल्स. एंड धीरे धीरे लाइक बीइंग अ सिंगल पेरेंट, क्यों मेरे दिमाग में आया, क्योंकि मेरी बेटी के साथ वो ना रह जाए, शी हैवंट सीन अ मेल मेंबर स्पेंडिंग अर्निंग, तो इसीलिए मैंने वो सवाल भी उठाया था कि व्हाट इफ अ चाइल्ड इज अ सिंगल पेरेंट. नहीं, आई एम सो जस्ट सेइंग इट लाउड इन द ओपन फोरम दैट फॉर अ 6 year old एज वेल, लाइक आई हैव स्टार्टेड हर ओन काउंसलिंग विद अ चाइल्ड काउंसलर, माय ओन फ्रेंड इज डूइंग इट फॉर हर, लाइक आई एम वेरी ग्रेटफुल कि हाँ सब कुछ ना एवरीथिंग इज फॉलिंग इनटू फॉलिंग प्लेस. इनटू प्लेस, या या एंड आई एम ग्लैड दैट मे बी डाउन द लाइन आई केम, के लास्ट ईयर मैं काफी बार ना अबू धाबी के इल्यूमिनेशंस गई भी मैं, मतलब डायरेक्टली राजेश सर से तो नहीं मिली लेकिन और लोगों से मिली, बट धीरे धीरे लाइक आई केम इन दैट जोन ऑल्सो, देन आई मेट निखिल जस्ट 3 months बैक, एंड तो एक काफी लंबी जर्नी है, लेकिन आई रियली फील दैट या 3 4 महीने में आई कैन सी अ डिफरेंस, बट देर इज अ लॉन्ग वे टू गो व्हेन आई सी डाउन द लाइन, के बहुत कुछ ऐसा है जो अभी भी ओवरकम करना है, लेकिन हाँ कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, ये बस रहता है. But thank you for listening. I think this space is definitely needed for each one of us. Thank you so much. Thank you so much for logging in. Thank yourself for choosing your own healing above everything. Right? Thank you. All my love to each of you. Thank you so much for giving me that chance at this day, in this age, to have this opportunity is very humbling for me. So thank you so much for being such a good audience. Thank you.